28 members are with us. With the consent of both the president, I will start. Just give me consent at your time. Sanjay ji, welcome. Nigam bhai, Sanjay Sharma is also joined. Arre wah. Sanjay ji, good evening, good afternoon, good morning. Sharma sir. Sanjay Sharma, unmute karun. Sanjay ji. Hare Krishna ji to everybody. Hare Krishna sir. Sanjay ji. बहुत बढ़िया. हाँ जी जी, आपने आज निगम भाई, वारिस भाई, विनोद जी, बड़ा अच्छा. विनीत जी के साथ साथ तो हम भी चलते हैं, जहाँ ये जाते हैं हम उनके पीछे पीछे फॉलो करते हैं. सही बात है, सही बात है. अबे संजय जी हमारे छोटे भाई हैं. छोटे भाई जी. अच्छा है, इसे ये प्लेटफॉर्म पे भी हम मिल पाते हैं, बहुत बढ़िया है सर. आपने टॉपिक भी बड़ा अच्छा चूज किया है और स्पीकर तो है ही. हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल सर. Sanjay ji, you know Nigam ji is known for all these things. He is choosing the subject, speaking, speakers, everything. I know ji. Yes. Nigam ji ko kaun nahi janta? Nara, nahi nahi sir. Nigam aur Akshat to hamare, they are the pillars of India. Pure jahan jahan GST, jab se GST aaya hai, tab se to ye bahut association raha hai hamara inke saath. Sahi sahi baat hai sir. Dilli mein jo bhi issue hota hai, jahan pe bhi hamara help chahiye, to wo aap khade hai. Hats off to you sir. To you, especially to your entire team, sir. अरे अरे जब भी हमको आना होता है, जब भी अपॉइंटमेंट लेना होता है, आपका जो सपोर्ट बहुत पूरा पूरा सपोर्ट रहा है एवरी टाइम सर. और एज फार एज सब्जेक्ट इज कंसर्न, वारिस जी ने बताया कि मैंने किया है. एक्चुअली इनफैक्ट टू बी फ्रेंक विथ यू, ये सब एक्सरसाइज वारिस जी ने किया है. मुझे पता है, आई नो अबाउट वारिस जी वेरी वेल. ही इज मास्टर ऑफ बोथ जीएसटी एज वेल एज इनकम टैक्स. यस सर. सबसे मजा आया था व्हेन ही डिस्कस्ड ऑन एचयूएफ. तो हमारे कई लोगों ने कहा भाई देखो जी, वारिस इसानी इज डिस्कसिंग अबाउट एचयूएफ. इट वाज वेरी इंटरेस्टिंग थिंग. सही बात है भाई. डॉक्टर गिरीश आहूजा जी कह रहे थे अलग बात है, लेकिन वारिस जी करते थे अलग ही मजा आता है. Mr. Pratik and Mr. Vinod ji, should I start or so I should wait for a few minutes? Can we wait, please? Okay. Only 37 participants in the. In fact, there is not an issue, but in fact, time is left, so started. So countdown started. It's a 4 o'clock and 2 minutes. Okay, sir. So I'll start. Friends, me myself, Nigam Shah, on behalf of Gujarat Sales Tax Bar Association as well as Tax Advocate Association of Gujarat. I am welcoming all participants, especially Mr. Vinit ji and Mr. Sanjay Sharma and other member who has joined this webinar from out of Gujarat state. Without wasting of time, I am requesting President of TAG to run a motto song of Tax Advocate Association of Gujarat. Oh,
Thank you, sir. With the inspiration of this motto song, in continuance of to the, this, Mr. Vinod Parma, who is a young and dynamic president with us of Gujarat Sussex Bar Association, I am requesting Vinod ji to give welcome speech. Vinod ji. President of Tech Association Gujarat, Sri Pratik Bhai Patel, convener Sri Varish Bhai Isani, office bearer of both the association, moderator Sri Nigam Bhai Shah, learned speaker Mr. Vinit Bhatia, and dear participants, as a president of the Gujarat Sussex Bar Association, it is my pride and privilege to speak and welcome you all in this second webinar for the year 21-22, jointly organized with the Tax Advocate Association Gujarat. Friends, today on a very important subject of arrest, remand, and bail under GST Act. This subject is very burning subject in present time, where the taxpayer and tax professional have deal with the moment of fax invoice and wrongful availment of input tax credit. And we could not find a better speaker from them, Mr. Vinit Bhatia, advocate from Delhi, to deal with this subject. Today's talk will help the participants in their practice. I am thankful to all your support and participants in this webinar. Once again, I welcome to all in this webinar and assure you that association, our team, will continue to deliver arrange knowledge of sharing program throughout the year. Thanking you. Thank you, Vinod ji. All participants are well aware that the Tax Advocate Association is also one of the leading association of Gujarat. I am requesting young and dynamic president, Mr. Pratik Patel, to give his welcome speech on behalf of TAG. Pratik ji. Thank you, sir. Good afternoon and warm welcome to eminent speaker of the day, respected advocate Vinit Bhatia, sir, president of the Gujarat Sussex Bar Association, Sri Vinod Bhai Parmar, convener of the study circle of Tax Advocate Association, Gujarat, Sri Varish, sir, coordinator of GSTBA, Sri Nigam Sarji, respected past president of the both the association, seniors and the friends. I welcome you all in the today jointly organized webinar with GSTBA on arrest, remand and bail under the GST. We are sure that the today lecture will bring much needed clarity in the minds of all attending delegates. I'm sure this would be resourceful deliberations. I once again welcome you all. Thank you. Thank you, sir. Thank you very much, sir. Our friends, we have Mr. Vinit Bhatia ji, who is a High Court advocate. In fact, he doesn't require any introduction. However, I am requesting committee member Mr. Jayesh J. Shah of Gujarat Sussex Bar Association to give introduction speech for the Vinit ji. Thank you, Nigam Bhai. And thanks to the Celtex Bar Association President, Mr. Vinod Bhai, Tax Advocate Association of Gujarat, Mr. Pratik Bhai Patel, and both convener of the association. I introduce Mr. Vinod Bhatia. Mr. Vinod Bhatia is a law graduate from Campus Law Center, Delhi University, and specializes in practice of indirect taxation since 1991. He regularly argues matter before the Supreme Court, all high courts, tribunals, and commissioners, as well as before all indirect tax authorities. He has been president of Celtex Bar Association, registered a body comprising of approximately 1,700 professionals like advocates and chartered accountants on two occasions. He was also standing counsel for government of NCT of Delhi, VAT department, and Pratikji, I think somehow JSG is unmuted. Meeting on GST. Many cases argued by him
are reported and landmark judgments. He was also editor in chief and in publishing a journal, Delhi Celtics Cases. He has advised many trade associations, chamber of commerce and industries, and corporate houses on various complex issues relating to GST, and has structured transactions for many corporate houses. He was also a part of faculty identification and train the trainer program of ICAI. He was also a member of indirect tax committee of NIRC. At present, he is actively involved in extensive study of GST. He is the chief of GST portal, igstlatest.com, and has been operating a professional law firm, Bhatia and Bhatia. Thank you, sir. Thank you very much, sir. On behalf of Judge Bhai, we all are welcoming you. Friends, we have Vice President of TAG, Mr. Pinakin Bhai Patel. I am requesting Pinakin Ji to give a virtual bouquet to our eminent speaker. Thank you very much, sir. We are very much thankful to you. And now, it is time to arrest ourselves in this webinar. And after completion of this webinar, Vinichi is going to bail us. Vinichi, floor is yours. Thank you very much, Nigam Bhai. Yes, sir. First of all, my gratitude to Vinod Parmar Ji, the president of GSTABA, Prateek Patel Ji, president of the Tax Advocate Association Gujarat, Pankaj Shah Ji, the secretary, Varis Hirani Ji, and all other dignitaries. I am indeed thankful to all of you for giving me this opportunity of sharing my views and my thoughts on the subject of arrest, bail, and remand under GST. Indeed, it is one of the burning topics in today's time. And I see ki the number of arrests which have been done in GST in last 4 years is unprecedented. In fact, if you see the data, पिछले 25 साल में एक्साइज में उतने अरेस्ट नहीं हुए थे जितने 4 साल में जीएसटी में हो गए, उससे ज्यादा अरेस्ट हो गए 4 साल के अंदर. तो जितने अरेस्ट, और ये ट्रेंड अभी रुक नहीं रहा है. वी वर थिंकिंग कि ये ट्रेंड रुक गया, लेकिन अभी जैसे ही लॉकडाउन खत्म हुआ है और थोड़ा सा सिचुएशन नॉर्मलाइज हुई है, द वे सिचुएशन इज नॉर्मलाइज, people have already started getting a lot of summons. And today also in the morning, one of my friend's office was raided by the GST officers, and most likely it will culminate into an arrest. So as a lawyer, as an advocate, we must be prepared that if an arrest takes place, how we have to deal with it, number one. Or number two, apne ko ye bhi pata hona chahiye ki sir, अरेस्ट किस केस में हो सकता है, किस केस में नहीं हो सकता. बहुत बार ऐसा होता है, मैंने ऑब्जर्व किया है कि देयर आर लॉट ऑफ केसेस वेयर एक्चुअली अरेस्ट कैन नॉट बी डन, बट द लॉयर इज नॉट अवेयर ऑफ द एक्चुअल फैक्ट्स एंड ही थिंक्स कि सर मेरे क्लाइंट ने तो बिल ले रखा है तो अरेस्ट तो बनता है उसका. तो अरेस्ट किस केस में बनता है, दैट हैज टू बी वेरी क्लियरली सीन. सो टुडे माय एंडेवर विल बी दैट वी विल बी डीलिंग विद the whole gamut of this arrest, bail, and remand. So without wasting much time, I will just share my PPT. Sir, I think share ka option nahi hai isme. Sir, I think you are co-host, so you can share, na? Pratik ji, joilo na jare kadach kai bhul thai je. Ni share. Aa gaya, got it. Okay, sir. Is my screen visible to all of you?
No, sir. No, sir. No, no. Yes, sir. Perfectly. Okay. So, friends, the topic for today will be arrest, remand, and bail under GST. And I will try to keep the session interactive. And wherever possible, you can ask questions, and I will try to answer them as far as possible. And although it is a virtual meet, we can always have the things in the chat box. So our agenda for discussion today will be, what are the offenses under GST? Number one, out of these offenses, which one of them are bailable offenses? Which one of them are non-bailable offenses? Then, under what circumstances arrest can be done? Thirdly, what is the meaning of remand? What is remand? What is the difference between police custody and judicial custody? And then the bails under GST. And when should we have an anticipatory bail? When should we have a regular bail? What are the provisions in CRPC governing both the regular bail and the anticipatory bail? So this will be our agenda for discussion today. The first thing is, before coming to the offenses under GST, we have to understand few things. GST hum sabko pata hai, 1st July 2017 mein aaya, aur usme originally arrest ka provision right from day one hai isme. Arrest kis case mein hona hai, wo link kiya gaya hai offenses ke saath. Aur offenses ko define kiya gaya section 132 of the CGST Act. So now, what does section 132 says? 132 says, whoever commits, ye word baad mein add hua, ye important hai, note kar lo, or causes to commit and retains the benefit arising out of any of the following offenses. Namely, to kaun kaun se offense ki baat kar raha hai, pehle offense dekh lete hain. अब ऑफेंस क्या होना चाहिए? या तो कमिट कर रहा है आदमी, दैट मींस ही हिमसेल्फ इज कमिटिंग द ऑफेंस. और ये वर्ड जो मैं कह रहा हूं बाद में ऐड हुआ, तो ये क्यों ऐड किया? उन्होंने कहा और कॉजेस टू कमिट. कॉजेस टू कमिट का मतलब क्या होता है? व्हाट डू वी मीन बाय कॉजेस टू कमिट? कॉजेस टू कमिट मींस उसने खुद कमिट नहीं किया लेकिन किसी से कमिट करवाया. अब वो एबेटमेंट भी हो सकता था, लेकिन उन्होंने कहा नहीं, एबेटमेंट नहीं. That is that he has caused to commit. किसी को कहा कि तुम ये offence commit करो. और सिर्फ offence commit करवाना काफी नहीं है, offence commit करवाने के साथ में department को ये भी prove करना है कि I have retained the benefit arising out of those offences. That means I am the prime beneficiary of those offences. Then only I would be falling under section 132. और ऑब्जेक्टिव क्या था कि गवर्नमेंट ने नोटिस किया कि जितने भी ये ऑफेंस होते हैं 132 के, अभी जिनको हम आगे डिस्कस करेंगे, ये जनरली अगर आप इनकी, ये जो भी कंपनीज या जो भी फर्म्स इन ऑफेंसेस को कमिट कर रही हैं, दे आर ओन्ड बाय और ऑपरेटेड बाय नॉन एग्जिस्टेंट पीपल ऑन पेपर्स. किसी की डेथ हो चुकी है, कोई आदमी एग्जिस्ट ही नहीं करता, उसके नाम से फॉर्म चल रही है. सो इट वॉज ऑपरेटेड बाई एंड ओन्ड बाई सर्टन नॉन एग्जिस्टेंट पीपल, बट वॉज एक्चुअली मैनेज्ड बाई सर्टन ऑपरेटर्स, बट द गवर्नमेंट हैड नो वे टू कैच होल्ड ऑफ दोज ऑपरेटर्स और लिंक देम with these firms. तो क्या होता था कि एक फर्म है, उस फर्म का जो प्रोप्राइटर है जीएसटी रिकॉर्ड में वो है मिस्टर रामलाल. रामलाल का एड्रेस क्या है? रामलाल का एड्रेस रिकॉर्ड पे है विलेज सो एंड सो
डिस्ट्रिक्ट अहमदाबाद गुजरात, बस इतना ही एड्रेस है। केवाईसी रिकॉर्ड में, रिकॉर्ड्स में जो आधार कार्ड दिया गया है रामलाल का एट द टाइम ऑफ रजिस्ट्रेशन, उस एड्रेस पर वो एग्जिस्ट नहीं करता। जो बिजनेस प्रिमाइसिस का एड्रेस दिया गया है, वो बिजनेस प्रिमाइसिस किसी और आदमी के नाम पे है, वो आदमी उस एड्रेस पे कोई और बिजनेस कर रहा है, और वो आदमी कहता है मैं तो जानता भी नहीं कौन है मिस्टर रामलाल। और टर्नओवर कितनी है रामलाल की फर्म की? टर्नओवर 500 करोड़। अब रामलाल आदमी ट्रेसेबल नहीं है, और कई केसेस में ऐसा भी आया कि रामलाल की तो डेथ हुए हुए जो एड्रेस दिया हुआ है, आधार कार्ड दिया हुआ है, सब जेन्युइन है, लेकिन उस आदमी की तो डेथ हुए हुए 10 साल हो गए। तो एक डेड आदमी को कैसे जाके पकड़ेंगे? तो दे मेड एन अमेंडमेंट इन द एक्ट सो एज टू कैच होल्ड ऑफ, जिसको ये अपनी कॉमन पार्लेंस भाषा में बोलते हैं या अपनी अपने लीगल लैंग्वेज में बोलते हैं मास्टर माइंड, कि ही वॉज द पर्सन हु वॉज एक्चुअली कॉजिंग टू कमिट दीज ऑफेंसेस एंड ही इज द वन who has retained the benefit out of these offenses. अब वो retain the benefit का क्या मतलब है वो भी आगे देखेंगे। So that now to bring that mastermind also into the loophole, although there is nothing on records on his name, this provision was amended. तो एक अपने को ये बड़ा एक important question लोग पूछते हैं कि सर मेरे नाम पे तो कुछ भी नहीं है, ना तो मैं प्रोप्राइटर किसी फर्म में, नहीं पार्टनर, नहीं डायरेक्टर, नहीं कुछ नहीं, तो क्या मेरे को भी तंग कर सकते हैं? क्या मेरे को भी समन दे के बुलाएंगे? मेरे को भी अरेस्ट कर सकते हैं क्या? द आंसर इज यस। व्हाई? बिकॉज ऑफ दिस अमेंडमेंट इन सेक्शन 132। प्रायर टू दिस अमेंडमेंट इट वॉज डिफिकल्ट फॉर देम टू अरेस्ट और एटलीस्ट जस्टिफाई द अरेस्ट इन कोर्ट, सो दैट इज वाई दिस अमेंडमेंट वॉज मेड। नाउ what are the offenses which have been prescribed in GST? First offense, supplies any goods or services or both without issue of any invoice. In violation of the provision of this act or the rules made thereunder with the intention to evade tax. That means kya hua ki wo do number mein maal bech raha hai, सप्लाई कर रहा है गुड्स या सर्विसेज, लेकिन उसका इनवॉइस इश्यू नहीं कर रहा, एंड दिस ही इज डूइंग विद द इंटेंशन टू इवेट टैक्स। अगर मैं सिंपली इनवॉइस इश्यू नहीं कर रहा, आई हैव नॉट कमिटेड एनी ऑफेंस अंडर 132। मैं बोल रहा हूं कि सर मैंने एक गुड्स है डिलीवरी चलान पे भेजा था, उसका डॉक्यूमेंट भी था, ईवे बिल भी जनरेट किया और वो पकड़ा गया, लेकिन इनवॉइस जनरेट नहीं किया था। So, this does not amount to an offense unless the department shows that this invoice was not generated with the intention to evade tax. कि मैं उसका invoice कभी generate करने वाला भी नहीं था. So, this is the onus on the department to show that I had the intention to evade tax. So, mens rea is inbuilt in this section 132. There is a difference between offenses and penalties. So, penalty का अलग section है, offenses का अलग section है, दोनों में difference है. अपने को उस डिफरेंस का ध्यान रखना है। सो ऑफेंस नंबर वन इज सप्लाइंग गुड्स विदाउट इश्यूएंस ऑफ इनवॉइस। द नेक्स्ट ऑफेंस इज इश्यू एनी इनवॉइस और बिल विदाउट सप्लाई ऑफ गुड्स और सर्विसेज, एंड दैट टू अगेन इन वायलेशन ऑफ द प्रोविजन ऑफ दिस एक्ट और द रूल्स मेड देयर अंडर। इतना यहां पर खत्म नहीं होता, आगे क्या है? Leading to wrongful availment or utilization of input tax credit or refund of tax. So second offense क्या है कि I am issuing invoices without supplying of goods, जिसको वो लोग अपने common parlance में अपने अपने language में बोलते हैं goodless invoices. So सिर्फ goodless invoice issue करना is not an offense. Goodless invoice करना, issue करना, और उसका impact ये होना चाहिए कि it should lead to wrongful availment of ITC by someone. Or refund of tax by someone. अगर वो इंपैक्ट है, then it is an offence. मैं एग्जाम्पल के तौर पर बोलता हूं, मैंने इनवॉइसेस इश्यू किए और डिपार्टमेंट ये एलिगेशन लगाता है कि हाँ सर आपने इनवॉइस इश्यू किए विदाउट सप्लाई ऑफ गुड्स, बट
मैंने उस इनवॉइस को रिपोर्ट किया अपने रिटर्न्स में B2C में. द मोमेंट आई रिपोर्ट दोज इनवॉइसेस एज B2C ट्रांजेक्शन, इट इज वेरी क्लियर दैट इट कैन नॉट लीड टू रॉन्गफुल अवेलमेंट ऑफ ITC बाय एनीवन, बिकॉज मैंने अपने इनवॉइस में किसी का GST नंबर डाला ही नहीं. तो आई हैव नॉट कमिटेड एनी ऑफेंस अंडर 132(1)(b). बट यस, इफ आई हैव इश्यूड एन इनवॉइस विदाउट delivery of the goods and I have passed on that invoice with a GST number on it, and the person who has made the so-called received those invoices has availed the ITC on the basis of such invoice, then I have committed an offense under section 132(1)(b). So ye second offense hai. Ye char offense bade important hai, isme se thoda time zyada le rahe hain. Third offense is whoever avails input tax credit on the basis of such invoices referred to in clause B, or fraudulently avails input tax credit without any invoice or bill. So, two offense ho gaye yahan pe ki koi aisa aadmi jo ITC avail kar raha hai on the basis of such so-called, jisko hum kehte hain, goodless invoices ya fake invoices. So, whoever avails input tax credit on the basis of such goodless or fake invoices, or avails input tax credit without any invoice. अब ये problem कहां से start हुआ? ये problem को create करने में सबसे बड़ा ही, अगर आप पूछो योगदान किसका है, तो मैं हमेशा बोलता हूं इसमें सबसे बड़ा योगदान government का है और GST department का है. ऐसा क्यों? Original scheme of act अगर अपन देखें तो क्या था? Original scheme of act था कि सप्लायर अपना एक रिटर्न भरेगा, वो रिटर्न होगा GSTR 1, जिसमें वो अपनी आउटवर्ड सप्लाईज की सारी डिटेल मेंशन करेगा. जैसे ही वो अपनी आउटवर्ड सप्लाईज की डिटेल मेंशन करेगा, वो सारी डिटेल ट्रांसमिट हो जाएगी परचेजर के अकाउंट में, और उसके रिकॉर्ड में आ जाएगा कि आपका आपने फला आदमी से परचेज किया. तो सप्लायर ने एक रिटर्न भरा GSTR 1 का, उसमें उसने 10 परचेजर का नाम, 10 पार्टीज का नाम डाला कि मैंने इन 10 पार्टीज को सेल किया. जैसे ही वो अपना GSTR 1 भरता था, उन 10 के 10 लोगों को रिकॉर्ड में आ जाता था कि आपने मिस्टर एक्स से परचेज किया है, और मिस्टर एक्स के रिकॉर्ड में आ जाता था कि आप, सॉरी, मिस्टर एक्स के रिकॉर्ड में तो आ जाता था कि आपने परचेज किया मिस्टर एक्स से, और जितने भी बाकी लोगों से परचेज किया होता था वो पूरा एक डिटेल जनरेट हो जाता था. फिर उसके बाद परचेजर को क्या करना होता था, जो परचेज वो एडमिट करता था कि हाँ ये परचेज मेरा है, जेन्युइन परचेज है, उसको एक्सेप्ट करना था. जो परचेज वो एक्सेप्ट नहीं करता था उसको रिजेक्ट करना था, और जो परचेज उसके अलावा है, जो उसके रिकॉर्ड में नहीं आ रहा, जिसमें सप्लायर ने रिटर्न नहीं भरा है, उसको ऐड करना था, और एक रिटर्न भरना था GSTR 2. अब वो GSTR 2 जैसे ही भरता, जो इनवॉइस उसने रिजेक्ट कर दिया या उसने कोई और नया इनवॉइस ऐड किया अपने GSTR 2 में, तो वो डिटेल सप्लाई फिर से ट्रांसमिट होना था टू द सप्लायर. मान लीजिए मेरे पास रिकॉर्ड में आ रहा है 10 इनवॉइस, मैं बोलता हूं नहीं सर मेरा 10 इनवॉइस नहीं है, मेरा तो एक और पार्टी है, 11 आदमियों से परचेज है. तो जो मेरा एक इनवॉइस जो मेरे सप्लायर ने डिक्लेयर नहीं किया हुआ था या गलत किया हुआ था, वो ट्रांसमिट वापस से सप्लायर को होना था, और उसको कन्फ्रंट होना था कि सर देखो वो आदमी कह रहा है उसने आपसे परचेज किया है, आप बताओ आपने सेल किया है उसको कि नहीं किया है, या वो आप कह रहे हो आपने सेल 10,000 रुपए का किया है, वो आदमी कह रहा है उसने परचेज 1,00,000 रुपए का किया है, तो आप कौन सा सही है ये बताओ. तो फिर परचेज जो सप्लायर था उसको एक दोबारा से एक्सेप्ट करना था या रिजेक्ट करना था, ये डायनेमिक प्रोसेस था टाइम बाउंड मैनर में, और फिर एक फाइनल रिटर्न फाइल होना था GSTR 3. अब इस पूरे प्रोसेस में अल्टीमेटली क्या होना था कि बायर और सेलर दोनों की रिस्पॉन्सिबिलिटी बन जाती थी, और आपको ITC भी उसी के बेसिस पे अवेलेबल था कि जो सप्लायर ने भी एक्सेप्ट कर लिया, बायर ने भी एक्सेप्ट कर लिया, उतने का आपको ITC मिल जाएगा. ये एक ओरिजिनल पूरा स्कीम था एक्ट का, और बड़ा फुल प्रूफ सा स्कीम था. लेकिन प्रॉब्लम कहां से स्टार्ट हुआ? प्रॉब्लम स्टार्ट हुआ जब गवर्नमेंट ने आज तक GSTR 2 भी नहीं अप्लाई किया, GSTR 3 भी अप्लाई नहीं किया.
और क्रेडिट लेने का मैकेनिज्म क्या हो गया, क्रेडिट लेने का मैकेनिज्म एकदम सिंपल हो गया कि आप एक फिगर भर दो अपने जीएसटीआर 3B की रिटर्न में। होता क्या है, जिसको बोलते हैं ना कि सर अगर किसी एकदम ईमानदार आदमी के भी सामने, 100 ईमानदार आदमी है उनके सामने आप एकदम खुले में तिजोरी छोड़ दोगे या एकदम ओपन छोड़ के चले जाओगे, तो वो ईमानदार तो है, बाय डिफॉल्ट भी ईमानदार है, लेकिन उसके भी मन में थोड़ा थोड़ा 100 में से 95 लोगों के मन में लालच आ जाएगा कि यार चलो थोड़ा सा तो हम भी उठा लेते, सारी दुनिया उठा के भाग रही है, दुकान तो खुला छोड़ गया है वो, सब लोग लूट रहे, एक कुछ आइटम मैं भी लेके निकलता हूँ। कोई ज्यादा लेके निकलता है, कोई कम लेके निकलता है, बट वो लालच आ जाता है। एग्जैक्टली द सेम थिंग हैपेंड। गवर्नमेंट ने क्या बोला कि आप सिर्फ क्रेडिट कितना क्लेम करना है, आपसे हम कोई डिटेल नहीं मांग रहे, आप एक फिगर भर दो जीएसटीआर 3B में। नाउ व्हाट हैपेंड, सपोज आई एम अ डीलर एंड मेरा इस मंथ का लायबिलिटी बना 20 लाख रुपए, द टैक्स विच आई एम सपोज टू पे आफ्टर एडजस्टिंग ऑल माई इनपुट टैक्स क्रेडिट्स। नाउ दिस इज वेयर द प्रॉब्लम स्टार्टेड। समबडी केम एंड एडवाइज कि सर ये 20 लाख रुपया आप काय को टैक्स भरते हो, कैश भरोगे। यू डू वन थिंग, देयर इज अ वेरी सिंपल मैकेनिज्म ऑफ क्लेमिंग आईटीसी। मैं अभी आईटीसी डाल देता हूं इसमें, आई विल पुट एन आईटीसी ऑफ 18 लाख रुपीस और आपको एक दो बिल अरेंज करके देता हूं। आप वो 18 लाख का आईटीसी लो, आपका उसके बदले में सिर्फ 1-2 लाख रुपए का खर्चा होगा एंड यू क्लेम दिस 18 लाख आईटीसी एंड 2 लाख रुपए टैक्स भर दो। As a businessman, it sounded a excellent idea to me. यार ये बहुत अच्छा idea है, इसमें तो सीधा सीधा 18 लाख रुपए बचता है। So he fell into that trap. Why? Because claiming of ITC was without any details. No details were to be furnished. तो जो मेरे को entice कर रहा है कि आप ये काम कर लो, उसने बड़ा मेरे को एडवाइस किया, सर कोई डिटेल नहीं जाता, किसी का नाम नहीं जाता, मैं किससे परचेस कर रहा हूं कोई डिटेल नहीं जाता है, देयर इज नो रिकॉर्ड अवेलेबल, सो ऑल आई हैव टू डू इज पुट इन अ फिगर एंड पीपल स्टार्टेड क्लेमिंग आईटीसी। नाउ दैट इज वेयर द होल प्रॉब्लम स्टार्टेड। सो दिस ऑल दीज ऑफेंसेस वुड फॉल इन 132(1)(c), दैट इज द जेनेसिस ऑफ the problem which I was telling you. And last offense is whoever collects any amount of tax but fails to pay the same to the government beyond a period of 3 months on the date on which such payment became due. अब यहाँ पर एक और important issue है। मान लीजिए मैं एक बड़ी कंपनी हूँ, मेरा एक tax बनता है से फॉर एग्जाम्पल हर महीने का 10 करोड़ रुपए का टैक्स की लाइबिलिटी है मेरी। नाउ व्हाट आई डू इज आई हैव नॉट फाइल्ड माय रिटर्न फ्रॉम सितंबर 2020 onwards, उस पीरियड से आज तक का मैं रिटर्न नहीं भर पाया। रीजन क्या है रिटर्न का, रीजन रिटर्न ना भरने का ये कि मेरा डाटा कंपाइल नहीं हो पा रहा है, कुछ इश्यूज हैं डाटा में, so I'm not able to file the return because of this reason. क्योंकि अभी यही नहीं पता मैं अपना परचेज रिकनसाइल कर रहा हूँ कि मेरा कितना परचेज आया, कितना मेरे 2A में आ रहा है, कितना नहीं आ रहा है, so I'm trying to reconcile and that is why I'm not able to file my return. Now can the department say कि you have collected tax but you have not failed to pay the tax to the government beyond a period of 3 months? Technically yes. पर मैं फिर अपने आप से क्वेश्चन पूछता हूं कि मेरे को गवर्नमेंट ने टैक्स पे करने के लिए क्या मैकेनिज्म प्रोवाइड किया है कि मैं स्टैंड अलोन टैक्स पे कर दूं? अभी मेरे को पता है सर मेरी अप्रोक्सीमेटली लायबिलिटी 5-6 महीने की अप्रोक्सीमेटली 40-50 करोड़ बैठने वाली है, तो मैं 20-30 करोड़, 40 करोड़ जमा करके रखता हूं, उसके बाद अपना फाइनल एडजस्टमेंट कर लूंगा, तो एक कुछ ऑन अकाउंट टैक्स में पेमेंट कर देता हूं। So I ask myself a question, is there any mechanism where I can pay taxes on account basis? Someone would say, yes, there is a PMT, some 09 or form, where the moment I deposit tax, it comes into my cash ledger. But then again,
cash ledger mein the set off takes place only once I file my return. So ultimately the government can say that this tax has not come to the coffers of the government because it has actually not reached the government treasury. So someone can say ki you have actually not paid taxes. Now this is a problem where if someone has collected taxes and not paid is considered to be a very serious offense. So one must keep this in mind that payment of taxes has illegally been linked with the filing of the return. Although law does not say so that payment of taxes will be said to have been done only if the return is filed. But practically, there cannot be a payment of tax unless and until I furnish my return. Like in income tax, I think I have been told that I can furnish my taxes. I can pay advance tax, although I have not furnished my return. So if I pay my taxes in advance and pay taxes, jitna due usse jyada pay karke rakhta hu, so I am not even liable for interest. Here, such a provision is not permissible in law. So agar maine cash ledger mein bhi rakha hai, और बाद में कैश लेजर से सेट ऑफ किया तो अब जो सेक्शन 50 में अमेंडमेंट आया उसमें तो उन्होंने कह दिया कि अगर आपने कैश लेजर से जितना पोर्शन सेट ऑफ किया है उतने पे इंटरेस्ट लेंगे. पर मैं कहता हूं उतने पे भी काय को क्यों लेना चाहिए जब आप अगर मैंने कैश लेजर में भी उतना अमाउंट मेरा जितना मेरा लाइबिलिटी बनता है उतना बैलेंस था मेरे कैश लेजर में जिस पीरियड का रिटर्न है उस पीरियड से लेके आज तक. सो व्हाई शुड आई बी लायबल फॉर इवन अ सिंगल रुपी इंटरेस्ट. But then the government says, ki, sir, this amount is your amount. It is not our amount. So it is your amount. This cash ledger is your wallet. It is your amount. It has not come to the government. We cannot use it unless and until you set it off or unless until you apply it. And that application can be done only at the time of filing of returns. Chalo. Be that as it may be. But these are the four offenses which have been given under Section 132. The next list of offenses is मैंने इनको डेलिबरेटली एक अलग स्लाइड में डाला है अभी उसको आगे रीजन मिलेगा. इवेड्स टैक्स और फ्रॉडलेंटली ऑब्टेन्स रिफंड एंड वेयर सच ऑफेंस इज नॉट कवर्ड अंडर क्लॉज ए टू बी. दैट मीन्स अगर किसी आदमी ने नॉर्मल टैक्स इवेजन किया है या फ्रॉडलेंटली रिफंड ले लिया है और वो ए टू डी क्लॉज में फॉल नहीं कर रहा तो दैट इज एन ऑफेंस बट it will fall in a separate category. अब ये कौन सी क्लास ऑफ ऑफेंस हो सकता है? ये वो ऑफेंस है कि मान लीजिए सर मैं किसी प्रोडक्ट को एग्जम्प्ट ट्रीट कर रहा हूं. Like say for example पापड़ है. I was treating पापड़ as exempt. But later on the government says कि no. This पापड़ is taxable. It is not a handmade पापड़. It does not fall in the definition of पापड़. या मैं जानबूझ के किसी आइटम को गलत रॉन्गली क्लासिफाई कर देता हूं और टैक्स इवेजन करता हूं. रॉन्गली कैसे मैंने क्लासिफाई कर दिया? से फॉर एग्जांपल एक एरेटेड ड्रिंक है. एरेटेड ड्रिंक इज टैक्सेबल एट द रेट ऑफ 28%. मैंने उसको फ्रूट ड्रिंक में शिकंजी है और एरेटेड शिकंजी है लिमका है लेकिन मैं उसको एक फ्रूट ड्रिंक क्वालिफाई कर देता हूं और मैं कहता हूं कि नहीं सर दिस इज अ लेमन जूस. And since it is a lemon juice, I pay tax at the lower rate, that is 12%. So all class, in cases of classification dispute, the department always alleges that there is an evasion of tax. But that evasion is not on account of offenses mentioned in clause A to D. Uska fake invoice, fake input tax credit lene se koi link nahi hai. This is a separate class of an offense. Then there are offenses which may not have tax impact, like falsifies or substitutes financial records or produces fake accounts or documents or furnishes any false information with an intention to evade payment of tax. So mere falsification of records or financial records or accounts is not an offense, provided it is, if it is with an intention to evade payment of tax, then it is an offense. Then is an offense, obstructs or prevents any officer in discharge of his duties. Then
acquires possession of or in any way concern himself in transporting, removing, depositing, keeping, concealing, supplying or purchasing or in any other manner deals with any goods which he knows or has reasons to believe are liable to confiscation under this act. अब यहां पर उन्होंने क्या बोला कि अगर कोई आदमी गुड्स ट्रांसपोर्ट कर रहा है, रिमूव कर रहा है, डिपॉजिट कर रहा है अपने वेयर हाउस में, कंसील करके रख रहा है, कौन से गुड्स? गुड्स विच आर लायबल टू कन्फिस्केशन अंडर द एक्ट. विच आर द गुड्स विच आर लायबल टू कन्फिस्केशन? द गुड्स विच आर लायबल टू कन्फिस्केशन हैव बीन गिवन इन सेक्शन 130 ऑफ द सीजीएसटी एक्ट. और 130 में दिया गया है कि विच आर और द गुड्स विच आर लायबल फॉर कन्फिस्केशन. So all those goods which are liable for confiscation, if I am somehow associating myself with those goods, that is an offence under section 132. Tampers with or destroys any material evidence or documents. Fails to supply any information which is required to supply under this act or the rules made thereunder, unless with a reasonable belief the burden of proving which shall be upon him that the information supplied by him is true, supplies false information. So that means if either he fails to supply the information or furnishes a false information, attempts to commit or abets the commission of any of the offenses mentioned in clause A to K of this section. अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि कोई आदमी अटेम्प्ट कर रहा है. अब होता क्या है कि लेट अस टेक अ प्रैक्टिकल एग्जांपल कि एक फेक इनवॉइसेस की चेन है. अब फेक इनवॉइस की चेन में एक एक्स कंपनी है जिसने इनवॉइस रिसीव किया और एक वाई कंपनी है, ए कंपनी है जिसने इनवॉइस इश्यू किया था. And let us presume that this is for the sake of argument, we are presuming that it was a case of goodless invoices. There were no movement of goods along with the invoices. So X ne to offense kiya of taking input tax credit on the basis of an invoice on which he had actually not received the goods. So wo to fall kar gaya 132(1)(c) mein. A ne invoice issue kiya without supply of goods. वो फॉल कर गया 132(1)(b) में. लेकिन एक्स और ए के बीच में तीन आदमी और थे और एक्स ने नाम लिया कि सर मेरे को तो इनवॉइस दिलाया था सब मिस्टर शाह ने. मिस्टर शाह के पास गए, मिस्टर शाह ने बोला सर मैंने तो इनवॉइस लिया था किसी और मिस्टर गुप्ता से. और मिस्टर गुप्ता ने नाम लिया सर मैंने तो इनवॉइस लिया था मिस्टर जैन से. और मिस्टर जैन ने बोला अल्टीमेटली जाके सर ये मैंने ए कंपनी से लिया था इनवॉइस. तो जो तीन बीच में मिस्टर जैन, मिस्टर गुप्ता और मिस्टर शाह है, एंड अज्यूमिंग दैट देयर क्वांटम इज ऑल्सो ह्यूज क्वांटम, वो कितने क्वांटम पे भी अभी आते हैं आगे लिंक करके, कैन दीज पीपल बी सेट टू हैव कैन बी अरेस्टेड or whether they can be said to have committed an offense under 132(1)(a), b, c or d, or it can be said that they have committed an offense under 132(1)(l), that is abetting the commission of any offense. They have committed an offense, no doubts about it, but their offense is under 132(1)(l), and if it is under 132(1)(l), to abhi apan aage dekhenge ye bailable offense hai. तो गुप्ता शाह और जैन साहब जो बीच में आए, दैट वुड बी अ बेलेबल ऑफेंस. एंड व्हाई आई एम सेइंग सो, अनलाइक सेक्शन 34 ऑफ आईपीसी, इन सेक्शन 34 अ कॉन्स्पिरेटर और अ को कॉन्स्पिरेटर हैज बीन हेल्ड टू बी इक्वली रिस्पॉन्सिबल विद द मेन ऑफेंडर. अगर किसी आदमी ने मर्डर किया और चार आदमियों ने मिलकर कॉन्स्पिरेसी हैच की थी मर्डर करने की, या किसी आदमी ने उस मर्डर में उसको हेल्प करी, एबेट करा ऑफेंस को कमीशन करने में. एबेट कैसे करा? कि एक आदमी ने उसको रिवॉल्वर सप्लाई करी
और उसको पता था कि इस रिवॉल्वर से वो मर्डर करने वाला है, तो जिसने वो रिवॉल्वर सप्लाई करी उसके ऊपर भी ऑफेंस 302 का लग जाता है बाय वर्च्यू ऑफ सेक्शन 34 ऑफ आईपीसी। बट जीएसटी में इट दिस ऑफेंस इज अ सेपरेट ऑफेंस, इट हैज नॉट बीन इक्वेटेड विद द मेन ऑफेंस। सो वी हैव टू कीप दिस इन माइंड कि जो ऑफेंडर है क्या उसने कोई एबेटमेंट का ऑफेंस किया है या मेन ऑफेंस किया है, वी हैव टू कीप दिस इन माइंड। तो अब अपन एक बार ये जो फर्स्ट फोर ऑफेंसेस है एक बार बड़ा क्लियरली रिकैप्चुलेट कर लिया हमने कि पहला हो गया कि हमने इनवॉइस इश्यू किए बिना गुड सप्लाई कर दिए विद द इंटेंशन टू इवेट पेमेंट ऑफ टैक्स। बी इनवॉइस इश्यू नहीं किया लेकिन कोई गुड सप्लाई नहीं किए बट उसका इंपैक्ट ये हुआ कि इट हैज लेड टू रॉन्गफुल अवेलमेंट ऑफ आईटीसी बाय अ बायर। सी इज किसी आदमी ने उस टाइप के इनवॉइस के बेसिस पे आईटीसी क्लेम किया या बिना इनवॉइस के आईटीसी क्लेम किया, और चौथा कोई आदमी जिसने टैक्स कलेक्ट किया लेकिन गवर्नमेंट को जमा नहीं कराया। ये चार ऑफेंस हैं। अब इन चार ऑफेंसेस को अभी हमने ओरिजिनली डिस्कशन एजेंडा फॉर डिस्कशन में देखा था कि ऑफेंस देखेंगे फिर उसमें देखेंगे कौन सा बेलेबल है कौन सा नॉन बेलेबल है। इन चार ऑफेंसेस को लिंक किया गया है क्वांटम के साथ में, और क्वांटम के बेसिस पे ये डिसाइड किया गया है कि वेदर द ऑफेंस विल बी बेलेबल और इट विल बी नॉन बेलेबल, वेदर इट विल बी कॉग्निजेबल और वेदर इट विल बी नॉन कॉग्निजेबल। अब कॉग्निजेबल वर्ड का क्या मतलब होता है? कॉग्निजेबल वर्ड का मतलब है कॉग्निजेंस। कॉग्निजेंस वर्ड से कॉग्निजेबल वर्ड डिराइव किया गया लॉ में। कॉग्निजेंस लेने का मतलब कि किसी फैक्ट का को फैक्ट को ध्यान में रखते हुए उसके ऊपर एक्शन ले लेना। तो जितने भी ऑफेंसेस कॉग्निजेबल होते हैं वो कॉग्निजेबल का मतलब यह है कि उस केस में यही आदमी कॉम्पिटेंट है उस ऑफेंस की कॉग्निजेंस लेने के लिए, और उसको क्वांटम से लिंक करके बेलेबल नॉन बेलेबल बनाया गया है। तो अगर ऑफेंस सिर्फ चार ऑफेंस बाकी ऑफेंस नहीं सिर्फ चार ऑफेंस 132(1)(a)(b)(c)(d) के ऑफेंस, अगर ये चार ऑफेंस का क्वांटम अबव 5 crores है देन द पनिशमेंट इज 5 years एंड फाइन। लेकिन अगर ये ऑफेंस सिर्फ चार ऑफेंस का जो अमाउंट है वो बिलो 5 crore है अबव 2 crores है तब पनिशमेंट लॉ में कितनी प्रिस्क्राइब है 3 years एंड विद फाइन। और अगर अमाउंट 1 crore है बट लेस देन 2 crore है तो पनिशमेंट है 1 year एंड विद फाइन। और अगर मैं बाकी ऑफेंस करता हूं कोई अबेटमेंट का ऑफेंस करता हूं तो उसकी पनिशमेंट कितनी है 6 months एंड विद फाइन। तो पहली बात तो ये हो गई कि ये अलग अलग पनिशमेंट है बेस्ड ऑन द क्वांटम ऑफ द ऑफेंस। और अगर कोई रिपीटेड ऑफेंस कर रहा है तो रिपीटेड ऑफेंस के केस में क्वांटम नहीं देखना। सेकेंड ऑफेंस के केस में पनिशमेंट है 5 years एंड विद फाइन। और लेकिन सेकेंड ऑफेंस कब माना जाएगा ये नहीं कि सिर्फ एलिगेशन होना चाहिए सेकेंड ऑफेंस का, सेकेंड ऑफेंस तब माना जाएगा जब वो ऑलरेडी कन्विक्ट हो गया है एक ऑफेंस के, मतलब पहले एक बार सजा कर चुके हैं उसको कन्विक्शन हो गया है, कन्विक्शन होने के बाद जब वो वापस जेल से बाहर आया वो फिर से ऑफेंस करना शुरू करता है। सिर्फ अरेस्ट हुआ तो देन इज नॉट कन्विक्टेड, देन द सेकंड ऑफेंस इज नॉट अ सेकंड ऑफेंस, देन इट इज अ फर्स्ट ऑफेंस ओनली। सो इफ ही हैज बीन कन्विक्टेड एंड देन अगेन ही स्टार्ट्स कमिटिंग द ऑफेंस दैट विल बी टर्म्ड एज अ सेकंड और सब्सिक्वेंट ऑफेंस। अब इसमें उन्होंने ये क्या कहा, 132(4) कहता है जनरली कि जितने भी ऑफेंसेस हैं एक्सेप्ट द ऑफेंस मेंशन्ड इन सबसेक्शन 5 शैल बी नॉन कॉग्निजेबल एंड बेलेबल। तो जनरल रूल क्या है जीएसटी का कि सिर्फ 132(5) के ऑफेंस को छोड़ दो बाकी सारे के सारे ऑफेंस नॉन कॉग्निजेबल हैं और बेलेबल हैं। तो 132(5) में कौन से ऑफेंस है, 132(5) में क्या लिखा कि 132(5) में ऑफेंस कहा उन्होंने कि अगर ऑफेंस 132(1)(a)(b)(c) और डी का है
जो अभी अपन ने डिस्कस किया था, और उसका क्वांटम 5 करोड़ से ज्यादा है और उसकी पनिशमेंट 5 इयर्स है, सिर्फ वो वाला ऑफेंस कॉग्निजेबल है और नॉन पेलेबल है। फिर उन्होंने क्या बोला कि अगर ऑफेंस 132(1)(a)(b)(c)(d) का है और उसका क्वांटम 5 करोड़ से कम है लेकिन 2 करोड़ से ज्यादा है और जिसकी पनिशमेंट 3 इयर्स है, वो वाला ऑफेंस कॉग्निजेबल तो है लेकिन बेलेबल है। तो सिर्फ एक ऑफेंस इसका मतलब कॉग्निजेबल एंड नॉन बेलेबल हो गया कि 132(1)(a)(b)(c)(d) का ऑफेंस और 5 करोड़ से ज्यादा। तो इसका मतलब क्या हुआ कि अगर मेरा कोई ऑफेंस रूटीन का ऑफेंस है, क्लासिफिकेशन डिस्प्यूट है, चाहे वो इंटेंशनल था, मैं कहता हूं मेरा एक प्रोडक्ट टैक्सेबल है, मैंने जानबूझ के, मुझे पता था टैक्सेबल है, उसके बावजूद मैंने उसको एग्जम्प्ट डिक्लेयर किया, या मेरे को पता था मेरा प्रोडक्ट 28% में फॉल करता है, ऑटो पार्ट्स है, लेकिन मैंने उसको जानबूझ के किसी गलत हेड में क्लासिफाई करके 12% टैक्स पे किए जा रहा हूं कंटिन्यूअसली, और मेरा क्वांटम जो टैक्स का बन गया वो 5 करोड़ से ज्यादा बन गया, 20 करोड़ रुपए बन गया, तभी भी मेरा अरेस्ट नहीं हो सकता। इट इज नॉट अ बेलेबल नॉन बेलेबल ऑफेंस, इट इज नॉट अ कॉग्निजेबल एंड नॉन बेलेबल ऑफेंस। व्हाई? बिकॉज माय ऑफेंस is not falling under 1A, B, C or D. It is not falling in that. तो ये बात को अपने को ध्यान में रखना है कि सिर्फ A, B, C, D offenses, ये चार offenses हैं 132 के, सिर्फ यही offense में bailable और non-bailable देखना है, और bailable और non-bailable quantum के ऊपर depend करेगा। अब यहाँ पर एक important, बड़ा interesting question ये आता है कि ये arrest की power है, ये कहाँ से आई ऑफिसर के पास और किसके पास पावर है मुझे अरेस्ट करने? अरेस्ट की पावर का सेक्शन है सेक्शन 69 एंड व्हाट इट सेज इज वेयर द कमिश्नर हैज रीजंस टू बिलीव, यहीं पर रुक जाते हैं, एक दिन चाहिए पूरा है सिर्फ ये एक लाइन पढ़ने के लिए। वेयर द कमिश्नर हैज रीजंस टू बिलीव दैट अ पर्सन हैज कमिटेड एन ऑफेंस स्पेसिफाइड इन क्लॉज ए बी सी और डी ऑफ सबसेक्शन 1 ऑफ सेक्शन 132। तो दो रीजन टू बिलीव होने चाहिए उसके पास, क्या? एक तो ये बिलीव होना चाहिए कि ये आदमी है और इसने 132(1)(a)(b)(c)(d) का ऑफेंस किया है, और दूसरा रीजन ये होना चाहिए कि उसका क्वांटम इतना है कि इट इज पनिशेबल अंडर क्लॉज 1 और सबसेक्शन और 2 ऑफ सबसेक्शन 1, दैट मींस हिज क्वांटम इज मोर देन 5 करोड़ रुपीस, देन ही मे, शैल नहीं है यहां पे, ही मे बाय ऑर्डर ऑथराइज एनी ऑफिसर ऑफ सेंट्रल टैक्स टू अरेस्ट सच पर्सन। अब यहां पर दो चीजें इंपॉर्टेंट निकल के आती है, ए कि अरेस्ट करने की पावर लॉ के हिसाब से चले तो किसके पास है? सिर्फ कमिश्नर के पास है। अरेस्ट करने कोई भी जा सकता है, पर दिमाग किसका लगना चाहिए? रीजंस टू बिलीव कमिश्नर। और उसका रीजंस टू बिलीव का क्या मतलब होता है, ये अपन जब से टैक्स लॉस बने हैं तब से ये फ्रेज देख रहे हैं, रीजन टू बिलीव। कभी रीजन टू बिलीव हो जाता है, कभी देर वॉज एन एक्सप्रेशन विच वॉज कॉल्ड हैज रीजनेबल बिलीफ, बट हेयर दे हैव स्टेटेड द वर्ड ही शुड हैव रीजंस टू बिलीव। अब यहां पर 4-5 क्वेश्चन उठते हैं कि व्हाट इज द मीनिंग ऑफ रीजंस टू बिलीव, वेदर दैट रीजंस टू बिलीव has to be in writing, whether that reason to believe has to be communicated to the person who is being arrested, कि उसने ऐसा reason क्यों बनाया, whether the reason to believe should exist prior in point of time before arrest, or whether that can be recorded afterwards also. So there are many questions। सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है व्हाट डू वी मीन बाय रीजन टू बिलीव,
what is the difference between reason to believe and reason to suspect? Whether reason to suspect can be equated with reason to believe? Whether personal knowledge of a commissioner can amount to reasons to believe? Or whether there should be a lot of evidence on record to show that there was reasons to believe? ये सबसे important question है. Second important question ये है कि reason to believe में उसको ये लिखना है कि this is an offence punishable under 1 or 2. That means it is an offence above 5 crores. Above 2 crores or above 5 crores. तो वो determination या reason to believe whether that can be only after the tax has been determined or that can be only on the basis of some reason to believe. What is the basis for computing that amount? ये एक बहुत important debate है जो अभी चल रही है कि ये amount का quantification पहले होना है या पहले arrest हो जाएगा आदमी और बाद में पता चला अरे उसका तो quantum ही 50 लाख रुपए का था सिर्फ बेचारे का. तो ये वाले question भी determine अभी होने हैं. So these are the questions which we will be looking into abhi aage. The second is, ye thoda procedural part hai, isko abhi dekh lete hain, ki section 69 kehta hai ki agar koi aadmi arrest kiya jata hai in terms of section 132.5, then such person shall be informed about the grounds of arrest. So usko ek arrest memo denge aur aap usko ground batayenge ki aapko kyun arrest kiya gaya hai. Aur uske baad उसको एक मजिस्ट्रेट के सामने पेश किया जाएगा विद इन 24 आवर्स. ये एक ये सीआरपीसी में भी लिखा और सेक्शन 69 में भी स्पेसिफिकली लिख दिया कि विद इन 24 आवर्स ही विल बी प्रोड्यूस्ड बिफोर अ मजिस्ट्रेट. थर्ड, जो इफ अ पर्सन इज अरेस्टेड देन ही शैल बी एडमिटेड टू बेल or in default of bail forwarded to the custody of the magistrate. So, abhi humne jo dekha tha piche ki jo 2 crore se 5 crore ke beech ke offence hai wo cognizable and bailable hai. To jab cognizable and bailable hai to uski bail, ab pehle to apan sirf 5 crore se niche ki baat karte hain ki 5 crore se niche hai to uski bail hame kaun dega, who is the competent person to grant us that bail? Do we have to go to the court of metropolitan magistrate or any other officer for taking that bail? Or us case mein kya jab wo mujhe arrest karenge to wahi procedure follow karenge ki within 24 hours mujhe court mein pesh karna hai unko, ya uski bail mujhe kahin aur se milegi? To uske liye law bada clear hai ki if my offense is alleged to be below 5 crore rupees, then although the offense is 132(1)(a), (b), (c), or (d), but it is below 5 crore rupees, then in that case the joint commissioner or additional commissioner will be deemed to be a station house officer of a police station and he is duty bound, discretion nahi hai uske paas bail dena ya nahi dena, he is duty bound to give you bail on you furnishing a personal bond and a bail bond. Sirf amount wo keh sakta hai बट उस पर्सनल बॉन्ड या बेल बॉन्ड में मेरे को कोई पैसा नहीं जमा करना होता. अगर वो कहता है आपका टोटल इवेजन 4 करोड़ का है तो आप 4 करोड़ का बेल बॉन्ड भरिए, कोई बात नहीं. आप उस समय तो 4 करोड़ का एक सिर्फ बेल बॉन्ड में अमाउंट भरना होता है. सो यू आर ड्यूटी बाउंड टू फर्निश, एक पर्सनल बॉन्ड होता है और एक बेल बॉन्ड होता है, वो भर के आपको उसको ही रिलीज करना पड़ेगा. The deputy commissioner or the assistant commissioner shall, for the purpose of releasing an arrested person on bail or otherwise, have the same power and be subject to the same provision as an officer in charge of a police station. So, agar koi officer kehta hai, sir, main to arrest karke mere paas power nahi hai bail dene ka, main to court mein pesh karunga, to usko section 69(3)(b) padha do ek bari. Usko bolo sir, section 69(3)(b) pad lo, usme bada clearly likha hua hai ki aap hi ke paas power hai, aap hi ko bail dena padega. जनरली स्पीकिंग ऐसे केसेस में वो अरेस्ट ही नहीं करते हैं क्यों, उनको पता है अरेस्ट करेंगे बेल देंगे. बट अरेस्ट कब करते हैं ऐसे केसेस में जिसमें अमाउंट लेस देन 5 करोड़ है, जब वो प्रोसिक्यूशन लॉन्च करते हैं तो पहले पेपर अरेस्ट करते हैं, उसको बेल पे रिलीज करते हैं, फिर प्रोसिक्यूशन लॉन्च होता है जब एक बार शो कॉज इश्यू हो जाता है उसके बाद.
that is a practical way of looking at things. और बाकी केस में जो 132.9, 132.5 का केस है, 132.5 में they had it is since it is a non-bailable offence, the deputy commissioner or the assistant commissioner can not grant bail. Even if he wants to, he cannot grant bail. उस केस में बेल ग्रांट करने की पावर मजिस्ट्रेट के पास है, मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट जो जीएसटी के ऑफेंसेस ट्राई करता है, या सीजीएम जिसको बोलते हैं चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट, उसके पास पावर्स हैं बेल ग्रांट करने की, तो उसको 24 आवर्स में उसके सामने पेश किया जाता है. अब रीजंस टू बिलीव, आई डोंट थिंक सो, वी आर ऑल टैक्स एडवोकेट्स ओवर हियर. I don't think so. We need to discuss too much about reasons to believe. ये वही phrase है जो हम सदियों से use करते आ रहे हैं, और sales tax regime में भी था, income tax act में भी ये words है, reason to believe, जब reopening की बात होती थी cases को. तो this is a phrase which has got lot of judicial precedents. अगर आप एक case law ढूंढने निकलोगे आपको बहुत सारे case law मिलेंगे. बट अभी एक दो इम्पोर्टेंट केस लॉ, रीसेंट केस लॉ आए हैं जो जीएसटी रजीम में आए हैं, अरेस्ट के सिलसिले में आए हैं, वो थोड़ा इम्पोर्टेंट है. और आई मस्ट कॉन्ग्रेचुलेट एंड आई मस्ट से दैट गुजरात हैज बीन अ पायनियर स्टेट इन फ्रॉम वेयर लैंडमार्क जजमेंट्स आर ऑलवेज कमिंग. मतलब सबसे पहले किसी भी पॉइंट पे अगर जजमेंट आती है तो गुजरात से आती है. उसके लिए आई रियली वॉन्ट टू सल्यूट कि हाँ भाई, इसका मतलब ये है कि देखिए, जजमेंट तब आती है कि जब वहाँ के लॉयर्स, वहाँ का जो थिंक पैड है, जो थिंक टैंक है, वो कुछ आउट ऑफ द बॉक्स सोचता है, और आउट ऑफ द बॉक्स सोचने के बाद कोर्ट जाने की हिम्मत भी रखता है, और दैट इज रेसिप्रोकेटेड बाय द जजेस हु अंडरस्टैंड एंड वॉन्ट टू गिव रिलीफ टू दोज पीपल हु आर डिजर्विंग. So that is the reason that a lot of landmark judgments are flowing from the state of Gujarat. Gujarat has always been pioneer in that sense. So ye ek bada important case tha, Vimal Jaiswant Giri Goswami versus state of Gujarat, 2021 84 GSTR 347. Isme court ne do baatein boli. इसने कोर्ट ने बोला, एक तो देयर मस्ट बी मटेरियल बेस्ड ऑन व्हिच अलोन द अथॉरिटी कुड फॉर्म इट्स ओपिनियन दैट अ पर्सन हैज कमिटेड एन ऑफेंस एज स्पेसिफाइड अंडर ए टू बी. तो उन्होंने बोला, सर ये जो रीजन टू बिलीव है ये हवा में नहीं हो सकता, कुछ मटेरियल होना चाहिए ऑफिसर के पास कि इस आदमी को अरेस्ट करना जरूरी है. इस बात के लिए कोई मटीरियल होना चाहिए उनके पास. So the existence of relevant material is a precondition to the formation of opinion. So sirf ek order sheet pe ye likh dena, I have reason to believe that Mr. So and so is involved in issuing of fake invoices and has issued invoices where the tax involvement is 50 crores. And therefore I authorize so and so to arrest Mr. So and so. Ab ye ek note likha hua hai file ke upar. कमिश्नर का नोट है. इज इट सफिशिएंट? नो, इट इज नॉट सफिशिएंट. ही हैज टू स्पेसिफाई दैट ऑन व्हाट बेसिस ही इज प्रिज्यूमिंग दैट सो एंड मिस्टर सो एंड सो इज इन्वॉल्व्ड इन इशूइंग फेक इनवॉइसेस. हाउ इज ही सेइंग दैट दीज इनवॉइसेस आर फेक? ऑन व्हाट बेसिस ही इज एलिजिंग that the invoices which are being issued are goodless invoices and he has actually not supplied goods on the basis of this invoices? And on what basis he has calculated the quantum? All this must be stated and in the reasons to believe. So law mein bada clearly kya likha hai ye Crompton Greaves ke judgment mein, ki reason to believe must be that of an honest and reasonable person and it should be based on reasonable ground. And the commissioner may act under this section on direct or circumstantial evidence, but not on mere gossip or suspicion or rumor. और देखिए, उन्होंने कहा द वर्ड बिलीव इज मच स्ट्रॉन्गर देन द वर्ड सस्पेक्ट. ये तो एक बात है. सेकंड, कोर्ट ने एक और बहुत इंपॉर्टेंट बात कही, द यूज ऑफ द वर्ड मे इंडिकेट्स नॉट ओनली द डिस्क्रिप्शन. ये किस मे की बात कर रहे हैं?
ये सेक्शन 69 के मे की बात कर रहे हैं जो मैंने शुरू में पॉइंट आउट किया था, जहां पर सेक्शन 69 में वर्ड सॉरी सर एक मिनट होल्ड करिए, ये सेक्शन 69 में जो मे वर्ड यूज किया था जिसको हमने पॉइंट आउट किया है पावर टू अरेस्ट में, ही मे, ये इस मे की बात कर रहे हैं, ही मे बाय ऑर्डर ऑथराइज। सो व्हाट द कोर्ट सेज इज कि द यूज ऑफ द वर्ड मे इंडिकेट्स नॉट ओनली द डिस्क्रिशन बट एन ऑब्लिगेशन टू कंसिडर दैट अ नेसेसिटी हैज अरिजन टू अरेस्ट द पर्सन Concerned, alleged to have committed any offence. तो उनका मतलब ये था कि हर आदमी जिसने ऑफेंस किया भी है 132(1)(a)(b)(c)(d) का और अमाउंट भी 5 crore से ज्यादा है तो जरूरी नहीं कि उसको अरेस्ट ही किया जाए। उसके बावजूद भी वहां पर एक डिस्क्रिप्शन दे दी उन्होंने कि कमिश्नर को डिस्क्रिप्शन है कि ही मे अरेस्ट ही मे नॉट अरेस्ट। एंड देन वो तो फर्दर सेम बात उन्होंने रिपीट करी कि दैट ओपिनियन कैन नॉट बी फॉर्म on the basis of some imaginary ground, wishful thinking, howsoever laudable that may be, such a course is not permissible in law. So this is important judgment. It's a good judgment. Or isme bahut sari baatein kahi gayi hain. One must go through this judgment of Vimal Jashwant Giri Goswami. Yahan par court ne kaha ki reason to believe word jo hai, wo GST Act में कहीं डिफाइंड नहीं है और भी किसी एक्ट में डिफाइंड नहीं है, तो उन्होंने कहा लेकिन एविडेंस एक्ट में डिफाइंड है, तो IPC में डिफाइंड है, सॉरी एविडेंस एक्ट में, सॉरी IPC में डिफाइंड है और सेक्शन 26 ऑफ द इंडियन पीनल कोड में ये डिफाइन किया हुआ है टर्म को रीजंस टू बिलीव। तो दैट मींस इफ देयर आर सफिशिएंट रीजंस टू बिलीव दैट थिंग बट नॉट अदरवाइज, एंड दिस इज अ वेरी सब्जेक्टिव फ्रेज एंड मे वेरी इन सर्कमस्टांसेस ऑफ ईच केस, ये बिल्कुल ठीक बात है। ये इन्होंने उसको इंटरप्रेट किया है रीजन टू बिलीव को कि इट शुड नॉट बी अ मियरली प्योरली सब्जेक्टिव कंसिडरेशन। और दूसरी बात उन्होंने कहा कि इट इज अ वेरी ड्रास्टिक पावर, आफ्टरऑल आप किसी को अरेस्ट कर रहे हो और उसकी फार रीचिंग कॉन्सिक्वेंसेज हैं, तो सच पावर शुड बी यूज स्पेयरिंगली एंड ओनली ऑन सब्सटेंटिव वेटी ग्राउंड्स एंड रीजंस। तो दिस इज अ गुड जजमेंट। अब सेकेंड क्वेश्चन ये आता है कि क्या रीजंस टू बिलीव कम्युनिकेट करना जरूरी है, तो इसके लिए उन्होंने कहा कि नीड नॉट बी रिकॉर्डेड इन ऑथराइजेशन इफ रिकॉर्डेड इन फाइल। तो ऑथराइजेशन जो इशू होता है जिसमें कमिश्नर ऑथराइज करता है किसी आदमी को जाके अरेस्ट करने के लिए, उसमें रीजंस टू बिलीव को रिकॉर्ड करना रिक्वायरमेंट नहीं है अगर फाइल में मेंशन है वो रीजंस टू बिलीव। तो ऑथराइजेशन पे रीजंस टू बिलीव नहीं भी है तो कोई फर्क नहीं पड़ता। और रीजंस वहां पर उन्होंने कहा कि वहां वर्ड लिखा है रीजन टू बी बिलीव, ना कि रीजंस टू बी रिकॉर्डेड, ये वर्ड नहीं है जो कि सेक्शन 41(a)(3) ऑफ CRPC में है। तो सेक्शन 41(a)(3) CRPC में क्या होता है कि जब भी किसी को अरेस्ट किया जाता है अरेस्ट मेमो में उसको रीजंस बताने होते हैं और वो रीजन रिकॉर्डेड होने चाहिए पूरे। लेकिन उन्होंने ये जजमेंट है PV रमन्ना रेड्डी में जिसमें उन्होंने डिस्टिंग्विश किया 41(a)(3) ऑफ द CRPC को विद सेक्शन 69 ऑफ द CGST एक्ट में। तो इसमें उन्होंने कहा कि इट नीड नॉट बी कम्युनिकेटेड टू द पर्सन हु इज बीइंग अरेस्टेड एंड इट इज सफिशिएंट इफ इट इज द रीजंस आर फाउंड इन द फाइल ऑल्दो नॉट डिस्क्लोज्ड इन द ऑर्डर ऑथराइजिंग द अरेस्ट दैट इज गुड इनफ। तो ये PV रमन्ना रेड्डी अभी भी मैटर पेंडिंग है लार्जर बेंच में सुप्रीम कोर्ट में। अब एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां पर आया और ये बड़ा ही डिबेटेबल इशू है कि सेक्शन 69 में वर्ड यूज्ड है वेयर द कमिश्नर हैज रीजंस टू बिलीव। अब क्या ये रीजंस टू बिलीव कमिश्नर के खुद के होने चाहिए या दिस पावर कैन बी डेलीगेटेड टू समबडी, क्या व्यू है हाउस का इसको अभी जजमेंट को नहीं देखते।
So what is the view of the house ki whether this power has to be of the commissioner or it can be delegated? You can share in the chat box. I can't see anybody in the chat box. Somebody can unmute themselves. And what I because it has to be a it should not be a monologue. So that is why I want to know what is the view of the August House, whether these reasons to believe has to be of the commissioner himself or it can be of anybody else. I think I received. हाँ तो देखिए एक कोई मिस्टर भव्या पोपट ने बोला है इट हैज टू बी फ्रॉम द कमिश्नर हिमसेल्फ किसी ने बोल दिया अबव सुप्रिंटेंडेंट कोई कह रहा है इट कांट बी डेलीगेटेड अब दिस इज यू सी देर इज अ कंप्लीट डाइवर्जेंट व्यू देर आर वन स्कूल ऑफ थॉट इज इट कांट बी डेलीगेटेड द सेकेंड स्कूल ऑफ थॉट इज एनीबडी अबव सुप्रिंटेंडेंट who has been given this power by way of delegation can undertake this arrest. Now, first we will take the court's view and then I'll give my opinion on this. So, ye question aaya ki whether this reasons power to arrest can be delegated or not. Ye question aaya Gujarat High Court mein hi. In the case of Nathanlal Maganlal Chauhan versus State of Gujarat, 2020-35 GSTL, Gujarat High Court. और इस केस में, unfortunately, court ने ये बोला कि commissioner का तो word defined है. Commissioner means the commissioner of central tax and include the principal commissioner of central tax appointed under section 3. लेकिन law में उन्होंने कहा कि section 5(3) भी एक section है. और 5(3) ये कहता है कि कमिश्नर में सब्जेक्ट टू सच कंडीशन एंड लिमिटेशन एज मे बी स्पेसिफाइड इन दिस बिहाफ बाय हिम डेलीगेट हिज पावर टू एनी ऑफिसर हु इज सबॉर्डिनेट टू हिम तो कोर्ट ने बोला जब स्पेसिफिक प्रोविजन है लॉ में डेलीगेट करने का तो जो मैक्सिम है डेलीगेटस नॉन प्रोटेस्ट डेलीगरे दिस इज नॉट अ रूल ऑफ लॉ And this rule of law is not applicable if there is a specific provision in the law which permits the commissioner to delegate. तो उन्होंने क्या बोला कि अगर section 5(3) नहीं होता, तब तो हम कह सकते थे commissioner means only the commissioner. But जैसे section 5(3) की power exercise करी commissioner ने और उसने अपने function को delegate किया तो उस केस में जिसके फेवर में डेलीगेशन किया वो भी कमिश्नर के शूज में आ गया और उनका स्टैंड क्या था आर्गुमेंट क्या था कोर्ट में उनका आर्गुमेंट ये था कि सर स्टेट में स्टेट जीएसटी में देयर इज ओनली वन कमिश्नर और बहुत बड़ा स्टेट है तो कमिश्नर हिमसेल्फ कैन नॉट टेक अ डिसीजन एंड कैन नॉट रिकॉर्ड रीजंस टू बिलीव इन ईच एंड एवरी डिस्ट्रिक्ट ऑफ द होल स्टेट देयरफॉर In such case, the power has been delegated and it has not been delegated to a junior officer. It has been delegated to a senior officer of the rank of special commissioner. और कोर्ट ने ये बात मान ली और 5(3) के ऊपर rely upon करते हुए section 5(3) of the CGST Act या section 5(3) of the Gujarat Goods and Services Tax Act उस पर rely upon करते हुए उन्होंने ये बोल दिया कि this power can be delegated. But गुजरात हाई कोर्ट के ही देर आर टू कॉन्ट्ररी जजमेंट्स एक जजमेंट है दीप सुरेश गडेचा वर्सेस स्टेट ऑफ गुजरात और दूसरा है वैलेरियस इंडस्ट्रीज ये जजमेंट सेक्शन 83 के कॉन्टेक्स्ट में है सेक्शन 83 क्या बोलता है सेक्शन 83 टॉक्स ऑफ प्रोविजनल अटैचमेंट ऑफ बैंक अकाउंट्स और वहां पर भी वर्ड कमिश्नर यूज है कि द कमिश्नर मे प्रोविजनली अटैच द बैंक अकाउंट ऑफ द एनी पर्सन इफ ही हैज रीजंस टू बिलीव भाई एग्जैक्टली यही दोनों वर्ड है कमिश्नर वर्ड भी है रीजंस टू बिलीव भी है बिलीव नहीं सॉरी वहां पर वर्ड है इफ द कमिश्नर इज ऑफ द ओपिनियन
that for the purpose of protecting the interests of the government revenue, it is necessary so to do. तो जब यहां पर सेक्शन 83 वर्ड को इंटरप्रेट कर रहे थे तो सेक्शन 83 की इंटरप्रिटेशन के टाइम पे कोर्ट्स ने ये बोला कि कमिश्नर मींस कमिश्नर, नोबडी एल्स, इट कांट बी हिज डेलीगेटी. द कमिश्नर हैज टू शुड बी ऑफ द ओपिनियन दैट इट इज नेसेसरी इन द इंटरेस्ट टू प्रोटेक्ट द इंटरेस्ट ऑफ द रेवेन्यू एंड देयरफॉर द अकाउंट्स आर टू बी अटैच्ड, ओनली ही कैन अटैच द अकाउंट. अब देखिए अकाउंट अटैचमेंट के टाइम पे तो कोर्ट कहता है कि कमिश्नर मींस ओनली द कमिश्नर, लेकिन अरेस्ट करने के टाइम पे बोलता नहीं नहीं नहीं, कमिश्नर अपना पावर डेलीगेट भी कर सकता है. कौन सा ज्यादा सीवियर कॉन्सिक्वेंसेस है, किसी आदमी का अरेस्ट या उसका बैंक अकाउंट अटैच होना? कोई आदमी जो पैसे से बहुत प्यार करता होगा वो बोलेगा सर बैंक अकाउंट अटैच होना ज्यादा सीरियस है, अरेस्ट तो कोई बात नहीं छूट के भी आ जाएंगे. बट इफ यू आस्क अ कॉमन मैन the more serious offenses, the offense of arrest, because it is taking away the liberty of a person, violative of article 21. So if it is a violation of article 21, it is a more serious consequences. Us case mein to unhone keh diya commissioner's power can be delegated. And my personal opinion is that this power cannot be delegated. This matter needs to be reconsidered. This Nathalal Maganlal Chauhan judgment needs to be reconsidered. Or Deep Suresh Gadecha, where this matter is already sub judice before Supreme Court. 83 provisional attachment mein ek baar ko phir bhi samajh mein aa sakta hai ki it is an attachment and it has got financial implications. Although those are also very serious, but still it has got financial implications. And in such a matter, at least one can understand and appreciate that the power has been delegated. But when it comes to taking away the personal liberty of a person, then in such cases, such a power should not be permitted to be delegated. Let us see what finally the Supreme Court or some other high courts decide. But my view is ki jahan par law mein unko likhna tha word ki koi bhi kar sakta hai kaam, wahan par har jagah law mein unhone word proper officer likha hai. सेक्शन 73 में वर्ड प्रॉपर ऑफिसर है, सेक्शन 74 में वर्ड प्रॉपर ऑफिसर है, और कई जगह लॉ में वर्ड प्रॉपर ऑफिसर यूज्ड है, लेकिन अरेस्ट के प्रोविजन के लिए, अटैचमेंट के प्रोविजन के लिए वहां स्पेसिफिकली वर्ड कमिश्नर यूज्ड है. अगर ये पावर डेलीगेट ही हो सकता था तो फिर यहां पर भी लिख देते द प्रॉपर ऑफिसर में अरेस्ट द पर्सन. बट ऐसा नहीं किया लेजिस्लेचर ने. क्यों? क्योंकि उनको पता था कि यार ऐसे अगर हमने ये पावर किसी को भी दे दिया अरेस्ट करने का, प्रॉपर ऑफिसर को दे दिया, तो इट इज लाइकली टू बी मिसयूज्ड. दे वर अवेयर ऑफ दिस फैक्ट दैट इट इज लाइकली टू बी मिसयूज्ड, एंड दैट इज व्हाई दिस पावर वाज गिवन ओनली टू एन ऑफिसर ऑफ द रैंक ऑफ कमिश्नर. एक और बड़ी डिबेट पेंडिंग है, इस पे हम बहुत ज्यादा टाइम नहीं लगाएंगे. द कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी ऑफ दीज टू सेक्शन, सेक्शन 69 एंड सेक्शन 132. एक आर्गुमेंट ये था कि सर ये सेक्शन 69 और 132 कॉन्स्टिट्यूशनली वैलिड ही नहीं है. और रीजन क्या दिया गया था? रीजन बहुत अच्छा दिया गया था. रीजन ये था कि सर जीएसटी लॉ कहां से आया, कॉन्स्टिट्यूशनल 101st अमेंडमेंट एक्ट आया, उसके बाद आर्टिकल 246A इंसर्ट किया गया कॉन्स्टिट्यूशन में, और उसको एक अलग कैटेगरी बनाई गई, एक अलग क्लास बनाया गया ओनली फॉर द पर्पज ऑफ जीएसटी. क्योंकि बाकी किसी भी टॉपिक के ऊपर इंडिया में अगर लॉ बनना है तो देर आर 3 लिस्ट इन द 7th शेड्यूल, ये हम सबको पता है, लिस्ट 1, लिस्ट 2, लिस्ट 3. कुछ मैटर्स लिस्ट 1 में है, एंड दैट कवर्स एवरीथिंग अंडर द सन. किसी भी टॉपिक में, लॉ एंड ऑर्डर पे बनना है, टेक्सटाइल से रिलेटेड बनना है, रेलवे से रिलेटेड बनना है, एयरक्राफ्ट से रिलेटेड बनना है, कुछ भी टॉपिक में लॉ बनना है तो कौन बना सकता है, वो पावर किसके पास है, वो लिस्ट 1 में दिया गया है कि जो लिस्ट 1 में है उसके पावर यूनियन गवर्नमेंट के पास है, जो लिस्ट 2 में पावर स्टेट गवर्नमेंट के पास है, और जो लिस्ट 3 है जिसको कंकरेंट लिस्ट बोलते हैं उसकी पावर दोनों के पास है. लेकिन जीएसटी एक ऐसा है जिसको आर्टिकल 246 से में
कंकरेंट पावर दे दी गई स्टेट को भी और सेंटर को भी कि आप दोनों लॉ बना सकते हो इसके बारे में, और उसको सब्जेक्ट कर दिया, सब्जेक्ट टू आर्टिकल 279 जीएसटी काउंसिल से सब्जेक्ट कर दिया। तो उनका आर्गुमेंट ये था कि सर जैसे इनकम टैक्स का अगर लॉ बनना है तो इनकम टैक्स के लॉ के लिए अगर कोई एंट्री है तो उसके रिलेटेड ऑफेंसेस के लिए एक अलग एंट्री लिस्ट वन नहीं है। तो अगर मान लीजिए एंट्री है लॉ रिलेटिंग टू इनकम टैक्स, ये यूनियन लिस्ट की पावर में है, तो उसके अगर ऑफेंसेस से रिलेटेड कोई अगर उसमें अरेस्ट के प्रोविजन की एंट्री अगर लॉ बनाना है तो उसके लिए दैट लॉ इज मेड नॉट अंडर द एंट्री ऑफ लॉ रिलेटिंग टू इनकम टैक्स बट दैट इज बीइंग मेड अंडर अ सेपरेट एंट्री। तो दिस वॉज द आर्गुमेंट, और आर्टिकल 246 से उन्होंने लिखा वहां पर वर्ड यूज है लॉ रिलेटिंग टू जीएसटी एंड देयरफॉर दैट डज नॉट कवर द पावर टू अरेस्ट। दिस वॉज द सम एंड सब्सटेंस ऑफ द आर्गुमेंट। तो दो केस आए, एक तो डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट में आया देवेंद्र द्विवेदी का केस में। देवेंद्र द्विवेदी के केस में तो सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि वी आर नॉट गोइंग टू एग्जामिन दिस इश्यू एट दिस जंक्चर, वी आर नॉट गोइंग टू स्ट्रेट अवे एग्जामिन दिस इश्यू, और उन्होंने एसएससी को बोला कि सर आप अपने रिस्पेक्टिव हाईकोर्ट में जाइए, लेट अस हैव द व्यू ऑफ द हाईकोर्ट फर्स्ट कि हाईकोर्ट क्या कहती है वेदर दिस सेक्शन 69 एंड 132 आर कॉन्स्टिट्यूशनली वैलिड और नॉट, तो ये आप रिस्पेक्टिव हाईकोर्ट में जाइए। बट दिल्ली हाईकोर्ट में एक मैटर आया था और ध्रुव किशन मग्गू वर्सेस यूनियन ऑफ इंडिया, और यहां पर एग्जैक्टली यही क्वेश्चन था और आर्गुमेंट ये था कि दीज प्रोविजंस आर आर्बिट्री अनरीजनेबल एंड बियॉन्ड द लेजिस्लेटिव कॉम्पिटेंस ऑफ द पार्लियामेंट एंड आर देयरफॉर अल्ट्रा वायरस द कॉन्स्टिट्यूशन, बट दिल्ली हाईकोर्ट ने कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी अपहेल्ड कर दी और उन्होंने कहा कि द स्कोप ऑफ आर्टिकल 246A इज सिग्निफिकेंटली वाइड as it gives power to make laws with respect to goods and service tax. तो उन्होंने कहा कि ये जो section 69 है ये भी service goods and service tax की बात करता है. This arrest is consequential. It will be covered within the definition of with respect to goods and service tax. और court ने further कहा कि even if it is presumed that power to make offenses in relation to evasion of goods and service tax is not to be found in article 246A, then the same can be traced to entry 1 of list 3. The term criminal law used in the aforesaid entry is significantly wide enough and includes all criminal laws except the exclusion. So court ne kaha agar maan lo aap ye 1 minute ke liye ye maan bhi lenge 246A mein cover nahi hota, तो एंट्री वन जो है लिस्ट थ्री की जो कहती है कंकरेंट पावर है टू मेक लॉज विद रिस्पेक्ट टू क्रिमिनल लॉज, सिंस दिस इज अ क्रिमिनल लॉ तो उसमें कवर हो जाएगा, इसलिए कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिड है ये। लेकिन ये मैटर अभी आने वाले टाइम में डिसाइड सुप्रीम कोर्ट में होगा कि कॉन्स्टिट्यूशनली वैलिड है कि नहीं है। अब एक और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि वेदर द अरेस्ट कैन बी डन विदाउट एडजुडिकेशन। अब लॉ में तो लिखा है बड़ा क्लियरली कि सर 5 करोड़ से ज्यादा है तो ऑफेंस नॉन बेलेबल है, 5 करोड़ से नीचे है तो बेलेबल है, लेकिन 5 करोड़ से ज्यादा है या कम है ये डिसाइड कैसे होगा? मेरा मानना तो ये कि ये डिसाइड सिर्फ एडजुडिकेशन के बाद ही हो सकता है कि मैंने ऑफेंस जो किया है वो 5 करोड़ से ज्यादा का किया है या कम का किया। दिस कैन नॉट बी डन अनलेस अंटिल एडजुडिकेशन इज डन, only after the adjudication process is complete then only in those cases it can be determined, but unfortunately practically that is not the case. What is happening is person is being arrested, he is arrested first and then the adjudication proceedings take their own time. Isme बहुत इंपॉर्टेंट जजमेंट है मेक माई ट्रिप वर्सेस यूनियन ऑफ इंडिया। ये मेक माई ट्रिप की जजमेंट दिल्ली हाईकोर्ट की जजमेंट है और इट्स अ ब्यूटीफुली रिटन जजमेंट बाय जस्टिस मुरलीधर, और उन्होंने उसमें बहुत, और जबकि मेक माई ट्रिप का केस क्या था, मेक माई ट्रिप का केस सर्विस टैक्स रजीम में था और मेक माई ट्रिप में एलिगेशन वो था जो 132(1)(d) में है
कि इस कंपनी ने टैक्स कलेक्ट किया हुआ है और जमा नहीं कराया. दैट मींस इट वाज अ काइंड ऑफ एन एडमिटेड लायबिलिटी. लेकिन उस केस में भी कोर्ट ने बोला नहीं, चाहे लायबिलिटी एडमिटेड है, इसने जमा कलेक्ट किया हुआ और जमा नहीं कराया, वो डिटेल सारी है आपके पास, लेकिन तब भी आप पहले शो कॉज देके उसको एडजुडिकेशन ऑर्डर पास कीजिए. पास एन ऑर्डर इन ओरिजिनल एंड देन ओनली यू कैन अरेस्ट अ पर्सन. तो दैट वाज अ केस अंडर 132(1)(d) वेयर द कोर्ट हैड दिस ऑब्जर्वेशन. बट एज ऑफ नाउ प्रैक्टिकली व्हाट इज हैपनिंग इज दे आर फर्स्ट अरेस्टिंग, मेकिंग एलिगेशन अंडर 132(1)(d), 132(c). अब इसके बड़े सीवियर फॉलोआउट्स हैं. मैं एग्जांपल लेता हूं. से फॉर एग्जांपल देयर इज अ कंपनी एक्स. उस कंपनी एक्स ने क्या किया हुआ है, उस कंपनी एक्स की टर्नओवर है 1000 करोड़. और उस कंपनी एक्स ने क्या किया हुआ है, 200-300 करोड़ रुपए की तो अपनी रेगुलर जेन्युइन टर्नओवर करी हुई है, या 500 करोड़ की तो जेन्युइन टर्नओवर थी उसकी, और उसको अपनी टर्नओवर इन्फ्लेट करनी थी तो उसने 500 करोड़ रुपए के फिक्टिशियस टर्नओवर भी करी. तो क्या केस हो गया कि 1000 करोड़ की टर्नओवर है, 500 जेन्युइन है, 500 फिक्टिशियस है, लेकिन आइडेंटिफाइबल नहीं है कि कौन सी फिक्टिशियस है कौन सी फेक है. अब उस 500 करोड़ जो जेन्युइन है उसमें से उसने 100 करोड़ की टर्नओवर किसी दूसरे आदमी को दे रखी है, और जिसको दे रखी है तो 28% की आइटम है, तो उसकी लायबिलिटी बन गई 28 करोड़ रुपए की. अब डिपार्टमेंट उसके पास जाता है, बोलता है सर आपने उस आदमी से परचेज कर रखा है और डिपार्टमेंट के हिसाब से उसकी 1000 करोड़ टर्नओवर फेक है एज ऑफ नाउ. डिपार्टमेंट आपके ऊपर ये एलिगेशन लगाता है सर वो आप 28 करोड़ रुपए रिवर्स कर दीजिए, उसका टैक्स जमा करा दीजिए, नहीं तो हम आपको अरेस्ट करेंगे. और वो आदमी बोलता है नहीं सर मैंने तो बिल्कुल जेन्युइन परचेज किया हुआ, गुड्स भी आए थे मेरे, मेरे पास सारे डॉक्यूमेंट्स भी हैं, और आई एम नॉट विलिंग टू मेक द पेमेंट, एंड सच पर्सन इज अरेस्टेड, एक्चुअली अरेस्टेड. नाउ सब्सिक्वेंटली आफ्टर 3 years, 4 years इफ इट इज हेल्ड दैट ही द परचेजेस विच ही हैड मेड वर from that portion which was a genuine turnover of that supplier, what will happen? Or uski demand khatam ho jati on that ground, what will happen in that case? Jo time wo jail mein bita ke aa jayega us time ka kya hoga, who will compensate on that ground? Aur ye ek bilkul practical problem maine bataya. Therefore this issue is pending before a larger bench of the Supreme Court, कि whether adjudication has to be done first or whether you can simply arrest. मद्रास हाई कोर्ट ने यह बात भी बोल दी है कि जो जो मेक माई ट्रिप की जजमेंट है ये जीएसटी पे भी एप्लीकेबल है. तो मद्रास हाईकोर्ट में जीएसटी रेजिम में भी बोल दिया कि सर ये वाली ऑफेंस तभी ऑफेंस ही तब ट्रिगर होता है when a person has committed an offense. उन्होंने committed वर्ड के ऊपर फोकस किया था कि committed का मतलब क्या होता है. Committed तो तब माना जाएगा, कर दिया माना जाएगा जब प्रूव हो जाता है कि that offense has already been committed. तो quantum quantify करना in the assessment proceeding is sine qua non for causing arrest of a person. I personally agree with this view, but that, as I told you, practically court is practically they are not following this. Because of one judgment of Supreme Court, which is in the case of P.B. Ramanna Reddy versus Union of India. This was a case of Telangana High Court, although this case was not relating to whether adjudication should be done first or not. This case was primarily that, let us not get into what it was. It was primarily for anticipatory bail. But here, the contention was that prosecution can be lost only after completion of assessment. But the court said, no, this is untenable. SLP against this order, this was held by Telangana High Court. SLP was dismissed.
But the matter has been referred to a larger bench of the Supreme Court in the case of Union of India versus Sapna Jain. So this matter is pending. Let us see what is the outcome of these matters. So someone will have to explain that adjudication is necessary. Why? Because quantum of evasion has been linked with the offense being bailable or non-bailable. एक और बड़ी इंटरेस्टिंग सी बात आई कि जीएसटी इज अ कंप्लीट डिपार्चर फ्रॉम द कॉन्सेप्ट ऑफ क्रिमिनल ज्यूरिसप्रूडेंस. व्हाई आई एम सेइंग सो, बिकॉज जीएसटी में जो अरेस्ट होती है ना, क्रिमिनल ज्यूरिसप्रूडेंस क्या है? क्रिमिनल ज्यूरिसप्रूडेंस का एक सबसे बेसिक है कि कोई भी क्रिमिनल ज्यूरिसप्रूडेंस को मोशन में लाने के लिए या तो पहले एफआईआर रजिस्टर होगी और या एक कंप्लेंट केस रजिस्टर होगा. दो तरीके हैं क्रिमिनल ज्यूरिसप्रूडेंस को स्टार्ट करने के. तो अगर आदमी किसी ने कोई ऑफेंस किया चीटिंग का, तो या तो उसके अगेंस्ट एक चीटिंग की एफआईआर होती है और या एक कंप्लेंट केस, जो कि कंप्लेंट पहले फाइल होती है मजिस्ट्रेट की कोर्ट में और कंप्लेंट केस फाइल होती है और उस कंप्लेंट केस के बेसिस पे क्रिमिनल ज्यूरिसप्रूडेंस और क्रिमिनल मोशन व्हील गेट्स इनटू एक्शन. बट अनफॉर्चुनेटली जीएसटी में ना तो पहले एफआईआर होती है और ना ही पहले कंप्लेंट केस होता है. सबसे पहले पहले अरेस्ट हो जाता है. तो दिस इज अ कंप्लीट डिपार्चर फ्रॉम क्रिमिनल ज्यूरिसप्रूडेंस. अब यहां पर आज तक ये क्लैरिटी नहीं है कि जीएसटी के अरेस्ट केसेस का प्रोसीजर क्या फॉलो होना चाहिए, वेदर इट शुड बी बाय वे ऑफ एन एफआईआर. अब अगर एफआईआर है तो एफआईआर किसके पास लिखेंगे जाके? एफआईआर पुलिस में जाके लिखी जाएगी या इकोनॉमिक ऑफेंसेस विंग में लिखी जाएगी. और वेदर इट इज It should be by way of a complaint, and that complaint has to be filed before magistrate. But if that complaint has to be filed before magistrate, तो पहले complaint होनी चाहिए, बाद में arrest होना चाहिए. लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं होता. यहाँ पर पहले arrest होता है, उसके बाद law में तो वो कहते हैं सिर्फ इतना लिखा है कि उसको पेश करना है, हम पेश कर देते हैं. Practically क्या procedure होता है? पेश करने के बाद एक remand application file की जाती है. अब remand के time पे they have an option to ask for two kinds of remand. Either they can ask for PC, which is called police custody or departmental custody, or it can be judicial custody. Now judicial, जब आदमी को जब पेश हुआ तो police custody या judicial custody दो चीजें possible है. Judicial custody में that means he is sent to jail, but department never asks for police custody. Why? Because they don't have a place to keep the person. रखेंगे कहां पे उसको? और एक और चीज देखने में आई है कि स्टेट अथॉरिटीज और सेंट्रल अथॉरिटीज दो अलग अलग प्रोसीजर फॉलो कर रही है. आई हैव कम अक्रॉस फ्यू केसेस, दो तीन केस में अभी हैंडल कर रहा हूं, जिसमें स्टेट अथॉरिटीज ने अरेस्ट तो किया, लेकिन अरेस्ट कैसे किया? उन्होंने एक एफआईआर लिखाई विद द concerned EOW, Economic Offences Wing of that particular state, police ke paas. Aur arrest police ne kiya. Jabki GST, CGST wale jab arrest karte hain, wo khud arrest karte hain aur phir 24 hours mein pesh karte hain. So there is a divergent action which is being taken. Ek aur important aspect. Jab wo police ke paas jaate hain, to saath mein jo mera offence hai, 132 को ऑफेंस नहीं बनाते. वो ऑफेंस कौन सा बनाते हैं? वो कहते हैं सर 420, 468, 471 आईपीसी. 420 क्या है? चीटिंग. 468 क्या है? फोर्जरी. 471 क्या है? क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट. तो वो ये वाले सारे सेक्शन इन्वोक करते हैं. कैन दी सेक्शंस बी इन्वोक्ड? That is the question.
मेरा व्यू क्या है मैं बताता हूँ, ये अभी कहीं पे इसके ऊपर कोई जजमेंट नहीं आया आज तक, बट माय व्यू इज अगर डिपार्टमेंट मान लीजिए एलिगेशन ये लगा रहा है कि एक आदमी है उसने एक फेक रजिस्ट्रेशन लिया, और वो जो रजिस्ट्रेशन लिया उसने रजिस्ट्रेशन लेते समय जो डॉक्यूमेंट दिया, वो डॉक्यूमेंट उसने मान लीजिए एक रेंट एग्रीमेंट दिया था वो फोर्ज था, उसमें उसने जो ओनर के साइन मारे वो खुद मारे थे, उसने जो एक नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट फाइल किया दैट वाज अ फोर्ज डॉक्यूमेंट, उसने एक ओनरशिप का प्रूफ फाइल किया जिस एड्रेस पे वो रजिस्ट्रेशन करा रहा है दैट वाज अ फोर्ज डॉक्यूमेंट, उसने जो आधार कार्ड और पैन कार्ड दिया किसी आदमी का वो फैब्रिकेटेड था, फोटोशॉप्ड था, इफ दीज आर द एलिगेशंस देन यस इट इज अ केस फॉर इन्वेस्टिगेशन एज टू वेदर द पर्सन हैज कमिटेड एन ऑफेंस अंडर सेक्शन 420, 468, 471 और नॉट। बट अगर इनमें से कोई एलिगेशन नहीं है, एक सिंपल एलिगेशन है कि ये आदमी ने अपने नाम से फर्म बनाई, ये आदमी बिल्कुल फिक्टिशियस इनवॉइसेस रेज करता था विदाउट सप्लाई ऑफ गुड्स सप्लाई करता था, और उस बेसिस पे 420 की एफआईआर हुई कि इसने डिपार्टमेंट को चीट किया, दैट ही हैज चीटेड द गवर्नमेंट एक्सचेकर बाय पासिंग ऑन द क्रेडिट। माय व्यू इज इन सच केसेस 420 एफआईआर कैन नॉट बी लॉन्च्ड। द कॉन्सेप्ट ऑफ ऑफेंसेस अंडर स्पेशल लॉज एंड ऑफेंसेस अंडर जनरल लॉ विल कम इन टू प्ले। सर इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट इसलिए है कि 420 की सजा ज्यादा है, 468 की सजा ज्यादा है, 471 की सजा ज्यादा है, और मेरे 132(1) की सजा कम है, वहां पर 5 साल है, वहां 7 साल है। तो अगर आप मेरे को 420 या 468, 471 लगाओगे, मैंने फोर्जरी कहाँ की, मैंने किसकी फोर्जरी की, मैं तो कह रहा हूँ मैंने इनवॉइस इशू किया, मैंने गुड्स नहीं सप्लाई किए साथ में, और अगर मैंने चीटिंग करी भी तो चीटिंग मैंने उस आदमी के साथ करी जिसको मैंने इनवॉइस दिया, वो मेरे अगेंस्ट एक सेपरेट 420 की एफआईआर रजिस्टर करवा सकता है, बट डिपार्टमेंट कैन नॉट गेट एन एफआईआर रजिस्टर्ड अंडर 420, 468, 471। उस केस में मेरा मानना यह है कि देयर इज अ स्पेसिफिक लॉ, देयर इज अ स्पेसिफिक प्रोविजन अंडर सेक्शन 132, तो स्पेसिफिक लॉ विल प्रिवेल और डिपार्टमेंट को 132 में ही एक्शन लेना पड़ेगा। दे कैन नॉट लॉज एन एफआईआर अंडर 132। चलिए अब एक आदमी को पेश किया, अब पेश करने के बाद दो पॉसिबिलिटीज हैं, ए कि वो बेल के लिए अप्लाई करे जब वो अरेस्ट हो गया था, और एक और पॉसिबिलिटी ये कि अभी वो अरेस्ट नहीं हुआ, उसको सिर्फ संबंध इश्यू हुआ है सेक्शन 70 के, बट सेक्शन 70 के संबंध में वो एक बार गया तो किसी तरीके से वहां से वापस निकल के आ गया, बट उसको ये क्लियर उन्होंने बोल दिया सर हम आपको अरेस्ट करने वाले, या उसको बार बार संबंध दे रहे हैं, उसको पता चल गया है ही इज एप्रीहेंडिंग दैट ही विल बी अरेस्टेड। सो इफ ही इज एप्रीहेंडिंग अरेस्ट ही कैन फाइल फॉर अ बेल एप्लीकेशन अंडर सेक्शन 438 ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर कोड विच टॉक्स ऑफ एंटीसिपेटरी बेल। अब यहां पर भी झगड़ा एक आया कि डिपार्टमेंट ने जब किसी आदमी ने एंटीसिपेटरी बेल मूव करी तो डिपार्टमेंट ने कहा सर एंटीसिपेटरी बेल क्यों मूव कर रही है, अभी तो हमने इसको ना तो एफआईआर लॉन्च करी इसके केस, ना हमने कोई कंप्लेंट केस फाइल करी, अभी तो हमने इसको सिर्फ संबंध दिया है, अभी तो हम सिर्फ इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं, तो एंटीसिपेटरी बेल इज नॉट मेंटेनेबल। सो दे वर सेइंग सर एंटीसिपेटरी बेल इज नॉट मेंटेनेबल एट ऑल। टू दिस द कोर्ट सेड नो। Earlier, the court's view was that yes, anticipatory bail is not maintainable, but then the court said no. If a person is stating in his bail application that he is apprehending arrest, then anticipatory bail is maintainable. ये भी issue आज तक decide नहीं हुआ, क्योंकि normal courts में anticipatory bail कब maintainable होती है? Normal courts में anticipatory bail तब maintainable होती है जब FIR register हो जाती है। उससे पहले अगर पुलिस उसको संबंध देके बुला रही है तो वो कहते हैं कि सर अभी आपको सिर्फ संबंध दिया है, अभी एफआईआर तो हुई नहीं है,
और जनरली लॉ क्या है, लॉ ये है क्रिमिनल लॉ का कि अगर कोई एक नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस की कमीशन पता चली है पुलिस को, तो सबसे पहला काम है उनका एफआईआर लिखना। उसके बाद वो एफआईआर लिखने के बाद संबंध देंगे, उसको बुलाएंगे और अगर रिक्वायर्ड होगा तो अरेस्ट करेंगे, नहीं रिक्वायर्ड होगा तो अरेस्ट नहीं करेंगे। बट एफआईआर लिखना, अगर पता चल गया कोई ऑफेंस हुआ, चाहे नेम्ड पर्सन के अगेंस्ट चाहे अननेम्ड पर्सन के अगेंस्ट, द फर्स्ट स्टेप शुड बी एफआईआर शुड बी रिटन। नाम ही उसका वो है, फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट। सो इट हैज टू बी फर्स्ट थिंग विच नीड्स टू बी डन टू सेट द क्रिमिनल व्हील इन मोशन। अब यहां पर वो ये कहते हैं कि सर एंटीसिपेटरी बेल तो मेंटेनेबल ही नहीं है, क्योंकि अभी तक तो कोई एफआईआर भी नहीं हुई, कोई कंप्लेंट भी नहीं फाइल की हमने तो कोर्ट में इसके खिलाफ। बट दैट वाज एन आर्गुमेंट विच वाज रिजेक्टेड बाय कोर्ट, एंड इन मेनी केसेस एंटीसिपेटरी बेल आर नाउ बीइंग ग्रांटेड। द ओनली थिंग इज व्हेन यू आर ड्राफ्टिंग एन एंटीसिपेटरी बेल एप्लीकेशन, डू डेफिनेटली राइट एज टू व्हाई यू एप्रीहेंड एंड अरेस्ट, कि आपको ऐसा क्यों लगता है कि डिपार्टमेंट आपको अरेस्ट कर लेगा और वो अरेस्ट गलत है, वो मेंशन करना फैक्ट बहुत जरूरी है अपने बेल एप्लीकेशन में, एक पैराग्राफ दैट यू आर एप्रीहेंडिंग अरेस्ट एंड इट इज लाइकली दैट इफ यू अपीयर बिफोर द अथॉरिटीज इन कनेक्शन विद द समन्स इश्यूड अंडर सेक्शन 17 देन यू आर मोस्ट लाइकली टू बी अरेस्टेड बिकॉज ऑफ दिस रीजन। दिस काइंड ऑफ एनवायरमेंट शुड बी देयर इन योर एंटीसिपेटरी बेल एप्लीकेशन। If such an environment is not there, the court can say that anticipatory bail is not maintainable at all in the absence of such an environment. That is one. So arrest se hone se pehle jab main bail leta hu, to that is called as anticipatory bail. But agar main ek bar arrest ho gaya, to mere ko ek regular bail seek karni padegi under section 437. Ab bail milni chahiye, nahi milni chahiye, ye purely factual matter hota hai. और आपका 132(1)(a)(b)(c)(d) में कौन सा ऑफेंस आपने किया है, कितना क्वांटम का ऑफेंस किया है, और कुछ फैक्टर्स हैं जो लॉ में डिटरमाइंड है कि ये फैक्टर्स देखने चाहिए कोर्ट को बेल देते समय। अब वो फैक्टर्स क्या क्या हैं, कि आदमी के कोई एंटीसीडेंट्स क्या हैं, क्लीन एंटीसीडेंट्स हैं या उसकी क्रिमिनल हिस्ट्री है, पहले भी किसी इकोनॉमिक ऑफेंसेस में वो पकड़ा जा चुका है, क्या चांसेस है उसकी रूट्स कितनी डीप है सोसाइटी के अंदर, क्या चांसेस हैं कि अगर उसको बेल दे दी तो भाग के नहीं जाएगा, व्यवहारिक आदमी है कि नहीं है, अगर व्यवहारिक आदमी है, समाज का आदमी है, सामाजिक आदमी है तो वो भाग के नहीं जा सकता, कितने एसेट्स हैं उसके इंडिया में, उसकी सोसाइटी में क्या स्टैंडिंग है। तो ये कुछ एक जनरल फैक्टर्स हैं जो बहुत सारे केस लॉज हैं इसके ऊपर कि क्या क्या फैक्टर्स कोर्ट को देखने चाहिए व्हेन इट ग्रांट्स बेल और रिफ्यूजेस टू ग्रांट बेल, सीवियरिटी कितनी है पनिशमेंट की जो ऑफेंस ऑफेंस की, और जो ऑफेंस उसने किया उसकी मैक्सिमम पनिशमेंट कितनी है। अब ऐसे तो एक जजमेंट है जो ये कहती है कि अगर जो ऑफेंस आदमी ने किया और उसकी सजा 7 साल से कम है, तो जनरली ऐसे सारे केसेस में, अर्नेश कुमार नाम है, ऐसे सारे केस में बेल दे देनी चाहिए। तो रूल इज बेल नॉट जेल, दिस इज द रूल कि बेल नॉट जेल, दैट इज द रूल। बट डिपार्टमेंट क्या है, डिपार्टमेंट ऐसे केसेस में अरेस्ट करने के बाद में वो 2-3 जजमेंट्स हैं उनको हमेशा लगाता है जिसमें ये कहा गया है कि सर, जिसमें कोर्ट ने कहा है कि इकोनॉमिक ऑफेंसेस आर मोर सीवियर देन इवन मर्डर एंड रेप, दे टेम्पर द इकोनॉमी ऑफ द कंट्री, और इकोनॉमिक ऑफेंसेस हैव टू बी ट्रीटेड वेरी सीरियसली, एंड देयरफॉर वो सारे जजमेंट्स के ऊपर डिपार्टमेंट रिलाय अपॉन करता है। बेल देना है या नहीं देना है, ये एक प्योर डिस्क्रिशन होता है कोर्ट का, और इसको बहुत स्ट्रेटेजिकली मूव करना चाहिए हमेशा। कई बार ऐसा भी होता है कि आप कितने दिनों में बेल लगा रहे हो, ये भी बहुत मैटर करता है कि आपने इमीडिएटली बेल लगाया या आपने कुछ टाइम के बाद बेल लगाया। अब जैसे आज की डेट में प्रैक्टिकली बात करें तो यूपी के अंदर, बाकी स्टेट्स का मुझे आइडिया नहीं है, यूपी में एक अलाहाबाद हाईकोर्ट ने ऑर्डर किया हुआ है कि जितने भी लोग अरेस्ट हुए हैं या जो फर्दर अरेस्ट होके आ रहे हैं, उन सबको जिनके अंदर ऑफेंस जिसकी पनिशमेंट बिलो 7 ईयर्स है, जिसमें जीएसटी के ऑफेंसेस भी आ जाते हैं, तो उन सब केसेस में
आप उनको 60 डेज का पेरोल दे दो, तो ग्रांट देम नॉट अ रेगुलर बेल बट अ 60 डेज पेरोल एंड दे शुड बी रिलीज फ्रॉम द जेल फॉर अ पीरियड ऑफ 60 डेज. तो इट इज अ काइंड ऑफ एन इंटरिम, जो पेरोल तो उसका होगा जो कन्विक्ट हो चुका है, जो कन्विक्ट नहीं हुआ तो उसको इंटरिम बेल मिल रही है फॉर अ पीरियड ऑफ 60 डेज. सो एवरीबॉडी इज गेटिंग दैट एज अ मैटर ऑफ राइट नाउ. Because the offense for which they have been alleged, for that the punishment is less than 7 years. So this is an important part, bail mein. Bail mein bahut sare cases hain jahan par anticipatory bail bhi grant hui hai, aur bahut sare cases aise bhi hain jahan par bail reject bhi hui hai. Problem kahan se start hoti thi? Ek Supreme Court ne Union of ye PV Ramanna Reddy ke case mein ek observation di hai. सॉरी सपना जैन के केस में ऑब्जर्वेशन दिया, और उसमें उन्होंने कहा कि द कोर्ट शुड नॉट बी ऑब्लिवियस ऑफ द फैक्ट दैट वी हैव अपहेल्ड द तेलंगाना हाईकोर्ट जजमेंट इन द केस ऑफ पीवी रमन्ना रेड्डी. ये जो एक ऑब्जर्वेशन सुप्रीम कोर्ट ने दी है, इसके बाद से कोर्ट थोड़ी रिलक्टेंट हो गई थी बेल देने की. लेकिन ऐसा नहीं है कि उसके बाद बेल नहीं हुई, उसके बाद बहुत सारे केसेस में बेल ऑलरेडी हुई है. चंडीगढ़ हाईकोर्ट ने दी है मग्गू के केस में, दिल्ली हाईकोर्ट ने और सीनियर अथॉरिटीज ने उसके बाद बहुत सारे केसेस में बेल ग्रांट की है. मिल्क फूड के केस में बेल ग्रांट हुई है. बेल ग्रांट करते समय कुछ कुछ केसेस में कंडीशन भी इम्पोज हुई है, जहां पर कोर्ट ने यह भी डायरेक्शन दी है कि आप कुछ एक परसेंटेज जमा कराइए और तब आपको बेल दी जाएगी. तो ऐसे बेल इज प्योरली अ डिस्क्रिशन ऑफ द कंसर्न्ड ऑफिसर, द कंसर्न्ड कोर्ट, द कंसर्न्ड मजिस्ट्रेट. इनमें बहुत सारे इश्यूज और भी हमेशा लेने चाहिए. ज्यूरिसडिक्शन का इश्यू कि जिसने आपको अरेस्ट किया या जिस कमिश्नर ने रीजन टू बिलीव रिकॉर्ड किए, क्या वो आपका ज्यूरिसडिक्शनल कमिश्नरेट था या वो कोई और ज्यूरिसडिक्शनल कमिश्नरेट था. इसमें एक और इश्यू आएगा जिसको अभी किसी अलग टाइम पे डिस्कस करेंगे कि अगर मेरी ज्यूरिसडिक्शन लॉ में सेंटर की है तो क्या स्टेट अथॉरिटीज मुझे अरेस्ट करने का ऑर्डर कर सकती हैं, या वाइस वर्सा कि अगर मेरी ज्यूरिसडिक्शन सेंटर की है, सॉरी मेरी ज्यूरिसडिक्शन स्टेट की है, तो क्या सीजीएसटी अथॉरिटीज मुझे अरेस्ट कर सकती है. दिस इज अ बिग क्वेश्चन मार्क विच हैज नॉट येट बीन आंसर्ड. एक और इंपॉर्टेंट इश्यू कि मैं गुजरात में बैठा हूं, मैंने दिल्ली की किसी पार्टी से इनवॉइसेस लिए, फेक इनवॉइसेस, और मुझे इन्वेस्टिगेशन के लिए दिल्ली बुला लिया. वो इन्वेस्टिगेशन कर रहा है दिल्ली वाले अपने सप्लायर की, और उसने मेरे को समन्स देके बुलाया दिल्ली में, और उसने समन्स देके कहा कि सर आप दिल्ली आइए. और जब मैं दिल्ली गया तो उसने मुझे कहा सर आपने ना इनवॉइसेस ले रखे हैं फेक, जो हमारे हिसाब से फेक है, और उसका क्वांटम 20 करोड़ रुपए बनता है टैक्स का, तो हम आपको अरेस्ट कर रहे हैं. तो एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि क्या उसकी ज्यूरिसडिक्शन है मेरे को अरेस्ट करने की. एंड आई एम टॉकिंग वेयर इट इज अ नॉर्मल कमिश्नरेट, नॉट डीजीजीआई, क्योंकि डीजीजीआई की ऑल इंडिया ज्यूरिसडिक्शन है, समझ में आता है. बट अदर देन डीजीजीआई, वेदर ही हैज द पावर टू अरेस्ट, तो अगर आप बेल लगा रहे हैं तो उसकी ज्यूरिसडिक्शन को भी जरूर चेक करिए. और अगर बेल में आपको लगता है कि उसकी ज्यूरिसडिक्शन नहीं थी जिस आदमी ने अरेस्ट किया, तो वो ज्यूरिसडिक्शन के पॉइंट को भी टेकअप कीजिए. Because if it is without jurisdiction, then it has far-reaching consequences. कुछ कह रहे शाह साहब? शाह साहब, you want to say something? No. Somebody is discussing among us. You can continue, sir. Okay. Then one important aspect is default bail. When I say default bail, what do we mean by default bail? There's a provision in CRPC section 167. 167 क्या कहता है कि अगर एक आदमी अरेस्ट हुआ और आपने 60 डेज या 90 डेज, वो डिपेंड करता है कि पनिशमेंट कितनी है. तो जीएसटी के सारे ऑफेंस 60 डेज में फॉल करते हैं, तो हम 60 डेज की बात करेंगे कि अगर डिपार्टमेंट ने 60 डेज के अंदर अंदर कंप्लेंट फाइल नहीं की, चार्जशीट फाइल नहीं की, देन ऑन द 61st डे बेल इज नॉट जस्ट अ स्टैट्यूटरी राइट, इट इज अ फंडामेंटल राइट. ये भी रीसेंट जजमेंट है सुप्रीम कोर्ट, और उस केस में तो क्या था कि वहां पर 90 डेज का प्रोविजन था और यूएपी लॉ था,
अनलॉफुल एक्टिविटी प्रिवेंशन एक्ट, उसमें 180 डेज तक एक्सटेंड हो सकता था, लेकिन कोर्ट ने ये बोला अगर 90 डेज पे आपने चार्जशीट नहीं फाइल की, चाहे आपके पास 180 डेज का पावर, अगर 91st डे को उस आदमी ने डिफॉल्ट बेल के लिए अप्लाई कर दिया तो कोर्ट को देना पड़ेगा. इट इज इज फंडामेंटल राइट, इट इज नॉट जस्ट अ स्टैट्यूटरी राइट. देन यू कैन नॉट से कि देयर इज अ प्रोविजन ऑफ 180 डेज इन द लॉ और चार्जशीट 180 डेज में भी फाइल हो सकती है. आप चार्जशीट फाइल करने के लिए टाइम एक्सटेंडेड है, 180 डेज है, बट अगर उसको बेल आपने डिनाई करनी है तो 90th डे पे आपको चार्जशीट फाइल करनी पड़ेगी. सिमिलरली इन जीएसटी लॉ, यहां तो एक्सटेंशन का कोई प्रोविजन ही नहीं है. 60 डेज के अंदर अगर आपको चार्जशीट फाइल करनी है, अगर आप 60th डे में चार्जशीट नहीं फाइल करते तो चार्जशीट आप जब मर्जी फाइल करिए, लेकिन उसके बाद 61st डे को ही विल बी इंटाइटल्ड टू अ डिफॉल्ट बेल. ही जस्ट हैज टू मूव अ सिंपल एप्लीकेशन दैट 167(2) का प्रोविजो इन्वोक करते हुए कि नाउ आई एम इंटाइटल्ड टू अ बेल एंड कोर्ट हैज टू ग्रांट हिम बेल. इन द केस ऑफ विक्रमजीत सिंह वर्सेस स्टेट ऑफ यूपी, स्टेट ऑफ पंजाब, ये अभी रीसेंट जजमेंट है 2020 का. सो वन इज दैट आई एम इंटाइटल्ड टू डिफॉल्ट बेल आफ्टर अ पीरियड ऑफ 60 डेज. नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन विच कम्स अप इज, आजकल हर केस में जहां पर सीजीएम बेल ग्रांट कर देता है या जहां पर सेशन जज बेल ग्रांट करता है, अच्छा सेशन जज के भी प्रोसीजरली क्या सिस्टम रहता है कि हम मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट पे बेल लगाते हैं. लॉ क्या है कि आई कैन अप्लाई फॉर बेल एन नंबर ऑफ टाइम्स बिफोर द सेम अथॉरिटी, बट एवरी टाइम आई अप्लाई फॉर अ फ्रेश एप्लीकेशन आई हैव टू शो दैट व्हाट वाज द चेंज इन सर्कमस्टांसेस in my first application when my bail was rejected and in my second application. So, mera paas kya option hai? Ek option to ye hai ki meri bail ek bar reject hui, fir main 15 din ke baad dobara bail laga raha hu usi authority ke paas jisne reject kari thi, lekin us case mein mujhe ye batana padega ki kya circumstances change ho gaye ki ab mujhe bail milni chahiye jo 15 din pehle reject hui thi. That is option number 1. Option number 2 is I do not go to the same authority and I go to the higher authority and that higher authority is session judge. So I go to higher authority and I seek bail before the session judge under section 437. Us case mein mujhe ye batana hota hai ki why I am entitled to bail, or again it is purely a discretion of the higher authority. Aur agar session judge ne bhi reject kar di, then I can go again to the session judge or to any other judge or to high court. So I can, this is the hierarchy in which I can move my bail application. But once a bail has been granted, आजकल क्या ट्रेंड है कि जिस केस में भी बेल ग्रांट हो जाती है, डिपार्टमेंट फाइल्स एन एप्लीकेशन बिफोर द हायर अथॉरिटीज और हाई कोर्ट फॉर कैंसिलेशन ऑफ बेल. अब कैंसिलेशन ऑफ बेल में भी दो चीजें, कैंसिलेशन ऑफ रेगुलर बेल और कैंसिलेशन ऑफ एंटीसिपेटरी बेल. कैंसिलेशन ऑफ एंटीसिपेटरी बेल can be invoked, or cancellation of a regular bail also can be invoked only if there is a violation of the conditions which were given in the bail. कि अगर मान लीजिए बेल के जब बेल दी गई थी मुझे उसमें कुछ कंडीशन लगाई गई थी कि I will not tamper with the evidence, I will cooperate with the investigation, I will appear before the investigating officers, और इस condition पे मुझे bail दी गई थी. I will not commit the same offence once again, but I start violating those conditions. If I start violating those conditions, like say for example there was a condition that I will not travel abroad without the permission of the court, but मैं बिना permission लिए जाके घूम के आ जाता हूँ कहीं पे बाहर. तो if I violate any of those conditions which were a condition of the bail, then yes, the superior court has the right to cancel my bail. But court ne bada clearly kaha hai ki there is a difference between rejection of bail at the first instance and cancellation of bail which has already been granted. Do badi alag alag cheeze hain. Unhone kaha routine mein kabhi bhi bail cancel nahi honi chahiye, kyunki cancellation ka matlab ye hai there is a review of the decision which has already been taken, especially in those cases where the allegation is not that I have violated any of the condition. Routine mein bail should not be cancelled, especially if there is no allegation of contravening any of the conditions mentioned in the bail. Is cheez ka hame
एक ध्यान रखना होता है और बट पावर टू कैंसल बेल इज देयर नो डाउट्स अबाउट इट. एक बात जरूर है कि जनरली कोर्ट्स आर नॉट इंक्लाइंड टू कैंसल अ बेल अनलेस एंड अंटिल देयर आर वेरी कंपेलिंग सर्कमस्टेंसेस. ऑल्दो अभी एक रिसेंट केस में रितेश अग्रवाल के केस में दिल्ली में सेशन जज ने बेल कैंसल करी है एक एक्यूज की जिसको रेगुलर बेल मिल गई थी और उसकी बेल रूटीन में विदाउट एनी बेसिस उसकी बेल कैंसिल की है कोर्ट ने. सो देयर हैव बीन इंस्टेंसेस ऑफ कैंसिलेशन ऑफ बेल बट देयर आर वेरी वेरी रेयर. और ये जो जजमेंट है दिल्ली एडमिनिस्ट्रेशन वर्सेज संजय गांधी ये पुरानी जजमेंट है 1978 की बट इसमें बड़ा ब्यूटिफुली दे हैव स्टेटेड कि कैंसिलेशन ऑफ बेल should not be done as a matter of routine and it is quite distinct from rejection of bail at the first instance and cancellation of bail cannot be treated at par. So this is a very very important judgment. One more aspect which needs to be always kept in mind is we must see that what is the allegation of the offense which they are making. My offense, which they are alleging, should fall in either of those four categories. और कुछ जो हमारे right है bail के, वो एक बहुत celebrated judgment है D.K. Basu versus Union of India, जिसमें एक arrest होने के बाद हमारे क्या-क्या rights हैं. Theoretically वो सारे लिखे हुए वहाँ पे. My emphasis is on the word theoretically. Theoretically वो सारे लिखे हुए वहाँ पे कि क्या-क्या rights हैं हमारे. उसको हम कितना enforce कर पाते हैं. ये एक देखने वाली बात है. एबेटमेंट के केस में बहुत इंपॉर्टेंट है कि एबेटमेंट के केस में इट इज अ नॉन बिलेबल ऑफेंस. तो जो आदमी जिसने सिर्फ एलिगेशन ही उसके अगेंस्ट है कि उसने सिर्फ एबेट किया है हालांकि उसको अरेस्ट भी कर लेते हैं कई बार उस केस में आपकी बेल एप्लीकेशन में बड़ा क्लियरली मेंशन होना चाहिए कि सर मेरे अगेंस्ट जो एलिगेशन एज्यूम भी कर लें कि सब कुछ ठीक है तब भी मेरा जो एलिगेशन है वो सिर्फ एबेटमेंट का है. और अगर मेरे अगेंस्ट एलिगेशन सिर्फ एबेटमेंट का है तो देन दैट इज अ बेलेबल ऑफेंस अंडर 132(1) एल ऑफ द सीजीएसटी एक्ट. आई थिंक दिस वाज ऑल अबाउट बेल. नाउ वी कैन टेक अप व्हाटएवर क्वेश्चंस इन एन ओपन हाउस सेशन. जो भी क्वेश्चंस है वी कैन टेक दैट अप. ओवर टू फर्स्ट ऑफ ऑल entire discussion is very detailed discussion. I hope all participants may educate themselves pertains to this entire subject matter. अगर किसी के पास और कोई question है अगर तो hand raise कर सकते हैं या तो chat box में अपना question post कर सकते हैं. Some Sunil Keswani ji has a question. I think he can unmute himself. He can ask the question. Yes, Sunil ji. Sir, good evening. Very congratulations for a very exhaustive discussion. Sir, I have two questions. One is something you told that the adjudication is something which is not regularly done. And just on the allegation, the arrest is made. Sir, my question is how the court would be able to determine whether the tax evasion amount is above 5 crores, below 5 crores, below 2 crores or above 2 crores? This is one question, sir. Next thing is you told that the reason to believe, personally I believe that should be very specific to the person who has to apply his mind whether a reason to believe can be exercised in that particular option or not. If this contention is true, then can we say that Section 5(3) cannot be invoked by the commissioner vis-a-vis the arrest provisions? These are my two questions, sir. Sir, as far as your first question is concerned, I told you my view is this only, that arrest cannot be done unless until adjudication is done. But practically what is being done is arrests are being made and when they submit the remand application, when they seek a remand of the person who is arrested, in that they say that there is an allegation of 50 crores, 75 crores, 100 crores. So and what is the basis for that allegation, they don't state anywhere.
So whenever we move a bail application, we specifically state that this entire figure is all in thin air. Let them show and that there is an enforceable demand against me, which they can recover. There is no enforceable demand against me as of now. So that is one stand. But unfortunately, for that, you go through the judgment of Supreme Court, which I was referring to, P.V. Ramanna Reddy. Okay. So there, actually, they have stated the Supreme Court has upheld the judgment of Telangana High Court. Basically, Supreme Court order is not that worded, but Telangana High Court has very categorically stated that adjudication is not a precondition for arrest. They said that criminal proceeding and adjudication proceedings are two separate proceedings. Right. Sir, in that case, sorry to interrupt, sir. In that case, can we take a stand that purely and merely on the allegations or the whims and fancies of the authorities, one of my fundamental rights as articulated in Article 21 is violated? And that in itself gives me a right to be given a bail. Yes, you can. Okay. You can and you must. That is question number one. As far as question number two is concerned, again, for that, I am with you that commissioner's power cannot be delegated vis-a-vis arrest provisions are concerned under Section 5.3, but court has held otherwise. So it is not my judgment, it is Gujarat High Court judgment in Nathalal Maganlal Chauhan. Yes. So that is what the court has stated. So I was just pointing out what is the view of the court. Then why the court has said that commissioner does not mean only the commissioner, it can include even the delegatee. Okay. Thank you, sir. Thank you. 1 minute. One question is from Mr. Parag Paranjpe. In case of offense involving amount of below 1 lakh, can the SSC be arrested or imprisoned if pay the same amount under DRC 3? Can they still arrest? Sir, for 1 lakh, even if he does not pay, he cannot be arrested. Important question is, if suppose somebody's offense is 6 crore. And he pays 1.5 crore. But the offense he had committed was of 6 crores. Although he has paid 1.5 crores, now the offense is 4.5 crores, whether he can be arrested or not. This is a question. So there, my view is no, he cannot be arrested because as on the date of arrest, his quantum was below 5 crores. Okay. As on the date of arrest, the quantum was below 5 crores. Okay. So wherever it is a borderline case, I tell my clients, if it is a borderline case, pay DRC 03 for the amount and bring it below 5 crores. Okay, sir. It's a good idea. sir, is there any query or question from anyone? So right now, no much query is raised by the people or person who is attending this webinar. So with the consent of both the president, should I close this right at present? Proceed further? Okay. Friends, we have Secretary of Gujarat Sessex Bar Association, Mr. Kirit Bhai Patel. I requesting Mr. Kirit Bhai to give virtual memento to our speaker. Thank you very much, sir. Thank you, sir. Thank you. Thank you very much. Now, at last, Secretary of Tax Advocate Association of Gujarat, Mr. Pankaj Patel, I am requesting Mr. Pankaji to give a word of thanks of this today's webinar. Mr. Pankaji. Good evening, everyone. It gives me an immense pleasure in proposing word of thanks for this second webinar activity of year 2021-22. At the outset, I would like to thank President of PAG, Mr. Pratik Patel, President of GSTB, Vinod Bhai Parmar, Convener, Mr. Varish Bhai Isanji, and Coordinator, Nigam Bhai Shah,
for giving me this opportunity to propose a word of thanks on behalf of both the association. I express deep sense of gratitude and thank today's eminent speaker, Advocate Vinit Bhatia ji, for sharing his view on arrest, remand and bail under GST. I would also like to thank esteemed member of both TAG and GSTB for participating in large number. You are our real strength and support system. We are sure that we would witness same level of support and participation in all future events of the association. Thank you once again. Thanks. Thank you. I also want to thank, I can see Mr. H.C. Bhatia ji, a very senior lawyer, and Sanjay Sharma ji, both are present over here. So I want to thank Mr. Bhatia ji for coming over there in this webinar. Yes, absolutely, sir. And I think we should have some thoughts from him because he is such a senior lawyer. So we should have some views from Mr. Bhatia ji. Bhatia ji, if you are there. Bhatia ji ko unmute kijiyega. I think sir, unka video bhi off hai aur audio bhi. Nigam ji, on behalf of both the association, we can request to Vinit Bhatia ji to share his PPT. Absolutely. I will send it to Nigam ji. I will just mail it to him. I will mail it to you, Nigam bhai. Not an issue, sir. Not an issue, sir. Such an exhaustive lecture. Sure. On receipt of this PPT, we will share on our WhatsApp group. Saying something, he was there. Yes, but yes, sir. Some connectivity issues, I guess. Not an issue. Once again, on behalf of both the associations, sir, we are very much thankful to have your lecture on the subject matter, and on receipt of your PPT, we will share amongst our member. Once again, thank you very much. And on behalf of both the association, I'm declaring closure of this webinar. Thank you very much, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you.